Good morning, learners. Welcome to the online class of Odisha State Open University. And today our topic is final accounts, and it is very important for your examination point of view. And final account, as the name suggests, it is prepared at the end of the accounting period when we prepare trial balance. And after preparing the trial balance, our final account is prepared. Okay, so final account gives an idea about the profitability as well as the financial position of a business concern. Okay, so it includes trading account, it includes profit and loss account and balance sheet also. So trading and profit and loss account gives us the profitability. It is otherwise known as a profitability statement because we arrived at the net profit of a particular business. And in the other side, balance sheet means our financial position, as it is prepared at a particular date. It shows the financial strength as well as weakness of a particular business concern. So definitely we will learn more about it. I gave the brief introduction, and for this session we have Madam Apeksha Sahay, senior lecturer, department of IMBA, BJB Autonomous College. Before starting of the session, may I request all the learners to mute their microphones during the session to avoid unusual disturbance. And please don't present anything. And if you have any queries or questions regarding the session, please type it in the chat box. And you can also unmute your mic, but at the end of the session, after completion of the session, all your queries and questions will be answered. Clear? So now may I request Madam Apeksha Sahay to start the session. Thank you. Thank you, sir. Good morning, everyone. So today our topic is, we'll start with block 4, and the topic is final accounts. So before discussing more on final accounts, I would like to rewind the thing, that is your accounting cycle. Because final account is the end or the last stage of your accounting cycle. If you remember, we have discussed in the previous classes also that accounting cycle talks about the total accounting stages which are followed in accounting. That is, it starts with your transaction, then we have journal where the recording is done, then we have ledger wherein the classification is done. Trial balance is a checkpoint. It is a point or a stage wherein whatever has been recorded and classified, whether it has been recorded correctly or not, and basically arithmetically correction is checked out in case of your trial balance. And after the arithmetical accuracy is checked, then comes the last stage, which is known as the final account. Final account consists of three steps or three accounts. First, the trading account. Then we have profit and loss account, and then the last one is the balance sheet. So starting with the first two, that is trading account and the profit and loss account, these two accounts are basically prepared to find out the profit and loss of a company. Okay, and balance sheet is prepared to find out the financial position of a company. So let's discuss in depth about all the three types of accounts. Starting with the first one, that is your trading account. Trading account is generally prepared to find out the gross profit or gross loss of a company. Once again, I repeat, trading account is prepared to find out the gross profit and gross loss of a company. How this gross profit or gross loss is found out? So gross profit or loss is the difference between the sales and the closing stock of a company with the all the expenditure of the company. Basically, in case of your trading account, only those expenditures are taken which can be identified with the product, and that is incurred in the production or in a factory area. Once again, I repeat,
your, in case of trading account is prepared to find out the gross profit and loss of a company. Gross profit or loss can be calculated after deducting from the sales and closing stock all the direct expenditure. By direct expenditure, I mean saying your opening stock, we have purchases. For purchases, whatever expenditure has been done. Okay, for loading and unloading of the goods, whatever expenditure has been done, whatever transportation has been carried out for taking the raw material from one place to your godown, and whatever expenditure incurred in a factory for the production purpose. Let's discuss little bit about, or one by one, what is written in your trading account and the format of trading account. Okay, opening stock means, opening and closing stock means, at the end of a particular period, whatever is left with the company, the stock may be either in the form of raw material, it may be either in the form of work in progress, yani ki ek aisa product jo raw material jo ki plant mein ja chuka hai, halka fulka production hua hai, but wo complete nahi hua hai, it is in progress, and it can be either a finished product. Okay, so the opening stock means all the stocks, either a raw material or a work in progress or a finished good, which is left in the previous accounting period, becomes the opening for the current accounting period. Then we have purchases. Purchases means purchases of goods. Let me show you in the next slide that what are the purchases. Purchases means purchases of the goods only. There are certain purchases which should not be ever included in the purchases. Sometimes if there is a goods on consignment, or if there is a goods which is received on higher purchase basis, or any goods purchased which is for a future contract, but till now that goods have not been received, this kind of purchases of goods won't be taken into account while calculating your purchases. Even if any fixed asset, yani ki machine ya fir koi aapka asset kharida gaya hai, property agar company ka kharida gaya hai, wo goods ya purchases mein nahi aata. Purchases ka matlab hota hai only purchases of your goods. जो भी कंपनी का रॉ मटेरियल खरीदा जाता है प्रोडक्शन के पर्पस में, उस परचेजेस को ही सिर्फ लेना है. अगर कोई ऐसा परचेजेस है जो कि अभी तक हम बस फ्यूचर वे में कॉन्ट्रैक्ट किए हैं कि खरीदेंगे, बट टिल नाउ अगर गोडाउन में नहीं आया है, या फिर किसी थर्ड पार्टी के लिए खरीदे हैं, या फिर ओनर का अपना डोमेस्टिक या पर्सनल यूज़ के लिए खरीदा गया है, तब ये सारा गुड्स कभी भी आपका परचेजेस में इंक्लूड नहीं होगा. I hope you are clear with purchases. Purchases means only purchase of your goods for production purpose. Next we have wages. Wages means any person, any laborers, any employees who are directly involved in the production of the company. For example, when the goods are brought from someone else's godown to your godown, some laborers are used. That means who will be unloading the things and then putting it in your godown. So these are directly related to your unloading of your raw material. Then we have laborers who are engaged in direct production of the company. There are supervisors and foremen who are directly related to the production of the company. There are certain engineers who are also only appointed for the production of the company. So any employee, the payment of whom are done and they are involved directly in the production of the company are considered as wages. Once again, I repeat, wages means any expenditure or any salary or any income paid to the employees who are directly involved in the production. The person can, or the employee can be either a worker or a laborer. They can be a supervisor, they can be a foreman, they can be an engineer, but they are to be apportioned directly for the production of the company.
then whatever is paid to them, that is considered as your wages. Sometimes the term manufacturing wages is used for the wages, and sometimes even it is written as productive wages. Okay, so whenever you get anything related to productive wages or manufacturing wages or plain wages, these are all to be recorded and taken as direct expenditure for the production purpose, which will be recorded in your trading account as expenditure. Next, we have freight or freight on purchases, that is also known as freight inward or freight in. Freight means any expenses which are incurred for bringing the goods to the godown. That means from the supplier, when the goods are brought to your premises or to the company premises, whatever expenditure has been done, that is considered as freight. Okay. Next, we have clearing charges. Hello, ma'am. PPT type dusuni gote lana nijo screen present kor dekhle, that's why kindly out so resume korun dekho presentation apan click korle se lekha itho resume boli ki to kindly resume korun to gote sir lana please apan ko screen apan present korun nahi otherwise jo ame PPT dekhu chu se ame dekhi parbe nahi so kindly request kortu out so please apan ko mic mute rakhun tu ebong स्क्रीन प्रेजेंट प्रेजेंट करूं तो नहीं थैंक यू एबे विजिबल हो छि की नो मैम नो मैम ओके ओके Once again, someone is presenting. नो मैम आप आउट प्रेजेंट कर डिस्प्ले हूँ When is there any server problem or network problem? Let me check. Because your PPT is visible for some time and after that again it is being disconnected. If someone else is presenting now. Hello sir. Yes sir. यदि PPT server problem हो तो मैं PPT share करूँ ना। हाँ चल बा। मैडम यदि पढ़े जब मैं present कर दूँ मिला है किसी नो इश्यू। Srimoy sir, can you present it sir please? I think so they are facing some problem regarding that. I think any problem then you mail to Kuro sir, it will be shared from that side. I think it's visible now. Yes ma'am, yes ma'am. Yes ma'am, now it's visible.
Okay, it's visible. I won't be doing it full screen. Let's continue with this only. Okay, I won't be showing it full screen. Okay. I think it's visible. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay then. Okay, let's continue once again. So I was talking about freight and expenses, which I have done. Freight means any expenditure which is done to bring the raw materials from the suppliers godown to the godown of the company. Next, we have clearing charges or port charges or dock dues. This means that when the raw materials are not in the within the boundary or area or in the local locally, if it's not available, then sometimes it has to be brought from somewhere outside the area. It may be through the railways, or it may be that the waterways are used, or it may be that airways are used. So for bringing the raw materials from either through railways or your airways or through your waterways, we use the companies use the facilities which are installed in the railway station or airport or port. So for using the facilities which these railway stations or your airports or ports are giving, the company has to pay certain charges, which is known as clearing charges or your port charges or a dock due. I think I'm clear with it. Yes, ma'am. Okay, next we have octroi. Octroi means it is a tax which has to be paid by the company when the raw material is passing by or it is in within the municipal limits. Okay, if the goods or the raw materials are passing by your municipal limits or municipality limits, or if it is in the municipality limit, so a tax has to be paid, which is known as your octroi charges. Next, we have consumable stores. In the slide, you can see it's written as your stores consumed. So stores consumed and your consumable stores are same thing. It means that these are not a very big or huge expenditure of the company, but there are certain small expenditures which are negligible in amount, but these are required for the free flow of the production of the company. For example, when machine runs, so sometimes the machine, it does not run smoothly, for which grease or the oil is required. Sometimes it's required कि अगर मशीन गंदा हो जा रहा है तो उसको पोंछने के लिए कुछ वेस्ट क्लॉथ चाहिए या फिर रुई चाहिए, ताकि हम उसको अच्छी तरीके से पोंछ के चला सके. तो दीज आर द एक्सपेंडिचर्स विच आर वेरी नेग्लिजिबल इफ कंपेयर टू द अदर एक्सपेंडिचर्स विच द कंपनी इज मेकिंग. तो दीज आर नोन एज आइदर कंज्यूमेबल स्टोर्स और द स्टोर्स कंज्यूम्ड. नेक्स्ट वी हैव पैकिंग चार्जेस. दिस इज लिटिल इम्पॉर्टेंट, प्लीज पे अटेंशन हियर. Packing charges means that for the production, for the selling and for storing of the products, some packing has to be done. The packing can either be a primary packing or it can be a secondary packing. Primary packing means that, for example, a toothpaste. जो toothpaste होता है, हम देखते हैं कि वो paste जो है वो एक tube में आता है, ठीक है. पहले अगर आपको याद हो तो वो जो टूथपेस्ट होता था वो पेस्ट नहीं होता था, वो पाउडर फॉर्म में आता था, टूथ पाउडर जिसको हम बोलते थे. तो उसके लिए एक डब्बा रहता था, ठीक है. बट उसके बाद वो पेस्ट फॉर्म में आया तो उसके लिए ट्यूब चाहिए. तो अगर आपको पेस्ट बेचना है तो आप बिना ट्यूब, या अगर आपको टूथ पाउडर बेचना है तो बिना उस डब्बे के आप उसको नहीं बेच सकते. तो ये उसका होता है प्राइमरी पैकिंग. प्राइमरी पैकिंग मतलब कि जो एसेंशियल है उसको कैरी करने के लिए, ठीक है, उसको हम बोलते हैं प्राइमरी पैकिंग. जैसे कि ट्यूब इन केस ऑफ योर टूथपेस्ट, या फिर टूथ पाउडर के लिए आपका डब्बा होना, या फिर आपका ऑयल जो हम सर पे लगाते हैं वो ऑयल के लिए आपका आइदर एक प्लास्टिक का डब्बा होना या फिर शीशा का डब्बा होना. यानी टू कैरी दैट प्रोडक्ट सम पैकिंग और द स्टोरेज इज रिक्वायर्ड, जिसको हम बोलते हैं प्राइमरी पैकिंग. इफ इट्स अ प्राइमरी पैकिंग, देन प्राइमरी
packing, the expenditure done for primary packing is charged in your trading account. अगर कोई भी एक्सपेंडिचर आपका प्राइमरी पैकिंग के लिए होता है तो इसको हम चार्ज करते हैं ट्रेडिंग अकाउंट में. सेकेंडरी पैकिंग का मतलब होता है टू मेक द गुड्स मोर अट्रैक्टिव, ताकि लोग उसको खरीदें, और कभी कभार उसका ट्रांसपोर्टेशन पर्पस के लिए जो पैकिंग किया जाए उसको हम बोलते हैं सेकेंडरी. जैसे कि ट्यूब चाहिए आपका टूथपेस्ट के लिए, वो आपका प्राइमरी है, बट हम ट्यूब खुला नहीं बेचते, हम उसमें कार्डबोर्ड टाइप का या कार्टन टाइप का एक छोटा सा बॉक्स में उसको बेचते हैं. जब हम बात करें परफ्यूम का, तो परफ्यूम के लिए आप एक अच्छा सा बॉटल रखते हो, पर वो बॉटल के साथ एक अच्छा सा आपका एक कार्टन टाइप का भी होता है छोटा सा बॉक्स, ठीक है. तो ये जो छोटा सा बॉक्स वगैरह हम रखते हैं, बेसिकली जब भी हम एक प्रोडक्ट खरीदने जाते हैं हमारा अट्रैक्शन रहता है वो बाहर का बॉक्स, वो कैसा दिखता है, ठीक है. तो वो हमारा सेकेंडरी पैकिंग है, क्योंकि अगर वो हो ना हो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है. बट हम जनरली उसको करते हैं ताकि उसको हमको कैरी करने में प्रॉब्लम ना हो, या फिर वो ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे ताकि लोग उसको खरीदें, ठीक है. तो इसको हम बोलते हैं सेकेंडरी पैकिंग. तो सेकेंडरी पैकिंग के लिए वॉट एवर एक्सपेंडिचर आर डन दैट इज चार्ज इन प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. वंस अगेन आई रिपीट, अगर प्राइमरी पैकिंग होता है किसी एक प्रोडक्ट के लिए तो वो चार्ज होगा आपका ट्रेडिंग अकाउंट में. बट अगर कोई सेकेंडरी पैकिंग होता है ताकि आप उसको बेच सके और आप उसको आराम से कैरी कर सके, तो उसको हम बोलते हैं सेकेंडरी पैकिंग, और वो एक्सपेंडिचर लिखा जाता है आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में. नेक्स्ट वी हैव रॉयल्टी. रॉयल्टी का मतलब होता है कि कोई चीज़ जो कि कंपनी का नहीं है ओनरशिप में, और कंपनी उस चीज़ को अगर यूज़ कर रही है तो उसको कुछ चार्जेस पे करना पड़ता है, जिसको हम बोलते हैं रॉयल्टी. फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर सोचो कोई एक आईटी कंपनी है, ठीक है. तो आईटी कंपनी का अभी सोचो कुछ नया नया सॉफ्टवेयर अगर आया है डेवलप हुआ है जो कि उस आईटी कंपनी को चाहिए, बट उसके बाद अभी वो खरीदने के लिए पैसा नहीं है, तो वो क्या कर सकता है, किसी और जो कि जिसका कि वो सॉफ्टवेयर है वो उससे कुछ दिनों के लिए ले सकता है यूज़ करने के लिए, या कुछ एक ड्यूरेशन के लिए ले सकता है यूज़ करने के लिए. तो उसके लिए उस इंसान को उसको कुछ पेमेंट, आईटी कंपनी को कुछ पेमेंट करना पड़ेगा, जिसको हम बोलते हैं रॉयल्टी. बहुत बार होता है कि कंपनी, सोचो कि कंपनी का खुद का लैंड नहीं है, ठीक है. ज़मीन बहुत बार कंपनी का खुद का नहीं होता है, तो कंपनी क्या करती है, किसी और का ज़मीन यूज़ करती है जिसके लिए कि वो पेमेंट करती है, ठीक है. तो उसको भी हम बोलते हैं रॉयल्टी, ठीक है. सो रॉयल्टी मीन्स एनी एक्सपेंडिचर डन फॉर द यूज़ ऑफ समथिंग विच इज़ नॉट इन द ओनरशिप ऑफ द कंपनी. नेक्स्ट है आपका, अगर आप देख सकते हो आपका क्रेडिट साइड ऑफ ट्रेडिंग अकाउंट में है आपका सेल्स, ठीक है. तो सेल्स का मतलब कि जब कंपनी बेचती है अपना रॉ मटेरियल, अपना फिनिश प्रोडक्ट जो कंपनी का काम है, ठीक है. अगर एक कंपनी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, सोचो उसका काम है साबुन बनाना, तो जब वो साबुन बेच रही है देन इट इज़ कंसीडर्ड एज सेल्स. अगर कोई एक कंपनी है जिसका काम है फर्नीचर बनाना, अगर वो फर्नीचर बेच रही है देन इट इज़ कंसीडर्ड एज सेल्स. बट अपार्ट फ्रॉम दैट, अगर कोई सेल्स है जो कि आपका फ्यूचर में होगा और अभी तक वो नहीं हुआ है देन इट वोंट बी रिगार्डेड एज सेल्स. अगर कोई सेल ऑफ एनी असेट हुआ है जो कि कंपनी का काम नहीं है उसको बेचना, अगर कंपनी उसको भी बेच रही है देन ऑल्सो इट वोंट बी रिगार्डेड एज सेल्स. सेल्स ये टर्म तभी यूज होगा जब इट इज़ सोल्ड, व्हेन इट इज़ अ सेल ऑफ गुड्स ऑफ द कंपनी. जब कंपनी का गुड्स बेचा जाएगा तभी हम उसको सेल्स कंसीडर करेंगे. अगर आप देख सकते हो ये स्लाइड में, एज आई सेड कि ट्रेडिंग अकाउंट इज जनरली प्रिपेयर्ड टू फाइंड आउट ग्रॉस प्रॉफिट और ग्रॉस लॉस. अगर आपका क्रेडिट साइड, यानी कि जहाँ पे आपका सेल्स क्लोजिंग स्टॉक लिखा है, अगर दैट साइड इज़ मोर देन योर एक्सपेंडिचर साइड, जहाँ पे कि आपका ओपनिंग स्टॉक और एक्सपेंडिचर सारा लिखा है, देन इट इज़ अ केस ऑफ ग्रॉस प्रॉफिट. आप देख सकते हो पूरा लास्ट लाइन जो आपका ट्रेडिंग अकाउंट है उसमें लिखा हुआ है टू ग्रॉस प्रॉफिट. बट वहीं पे अगर आपका एक्सपेंडिचर ज़्यादा है इनकम या सेल्स से, देन इट इज़ अ केस ऑफ ग्रॉस लॉस. आपका जो भी ग्रॉस प्रॉफिट एक कंपनी का होता है या फिर कंपनी का जो भी ग्रॉस लॉस होता है, ये जो फिगर है इट इज़ ट्रांसफर्ड टू योर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. ओके, सो नेक्स्ट मूविंग टू योर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट.
सॉरी आई डू ऑल्सो हैव अ न्यूमेरिकल कि आप कैसे ट्रेडिंग अकाउंट प्रिपेयर कर सकते हो. सो आप देख सकते हो हियर इट्स एन इलस्ट्रेशन गिवन वेर इन इट इज गिवन दैट फ्रॉम द फॉलोइंग बैलेंसेस यू हैव टू प्रिपेयर ट्रेडिंग अकाउंट. ओके सो इन ट्रेडिंग अकाउंट आप देख सकते हो आपको दिया गया है परचेजेस वेजेस ओपनिंग स्टॉक सेल्स कैरेज इनवर्ड फ्रेट ड्यूटी परचेज रिटर्न मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस सेल्स पावर कोल एंड कोक ऑक्ट्रॉय क्लियरिंग चार्ज. जितना टर्म हम यूज़ किए थे और अभी हम एक्सप्लेन किया गया या डिस्कस किए वो सारा टर्म्स इसमें दिया हुआ है. और लास्ट में आप देख सकते हो क्लोजिंग स्टॉक दिया हुआ है. आप सॉल्यूशन में देख सकते हो दैट हाउ इट इज़ डन. आपका एज पर द फॉर्मेट जो ओपनिंग स्टॉक है इट विल बी रिकॉर्डेड इन योर डेबिट साइड. परचेजेस से आपका जितना भी परचेज रिटर्न हुआ है वो डिडक्ट हुआ है. यू कैन सी कि परचेजेस हुआ था 45,500 का. आपका जो परचेज रिटर्न हुआ है वो 2500 का है. तो नेट फिगर जो है इट विल बी रिकॉर्डेड इन द अमाउंट कॉलम जो कि है 43,000. हमारा कैरेज इनवर्ड एक एक्सपेंडिचर है इसके डेबिट साइड में है. वेजेस एक्सपेंडिचर है डेबिट साइड में है. फ्रेट एक्सपेंडिचर है डेबिट साइड में है. मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंसेस एक्सपेंडिचर है डेबिट साइड में है. पावर आपका कोल एंड को ऑक्ट्रॉय क्लियरिंग ये सारा एक्सपेंडिचर है जो कि हम डेबिट साइड पे लिखेंगे. देन वी हैव सेल्स. आपका एज पर द क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है कि सेल्स हुआ है और सेल्स रिटर्न हुआ है. ठीक है अगर आपको याद हो हम पिछले क्लास में डिस्कस किए थे सेल्स रिटर्न का मतलब होता है रिटर्न इनवर्ड. ठीक है तो आपका सेल्स जो रिटर्न आया है सेल्स हुआ था 68,800 का जिसमें से कि रिटर्न 150 हुआ है. तो आपका नेट फिगर जो है वो आपका अमाउंट में जाएगा और क्लोजिंग स्टॉक. इस टोटल जो हम कंपेयर करेंगे द डेबिट एंड क्रेडिट साइड जो कंपेरिजन होगा अगर आपका क्रेडिट साइड ज़्यादा है देन योर डेबिट देन इट विल बी अ केस ऑफ ग्रॉस प्रॉफिट. आप देख सकते हो एज पर दिस क्वेश्चन आपका सेल्स और क्लोजिंग स्टॉक मिला के 1,03,650 आया है जो कि हायर है देन योर एक्सपेंडिचर साइड. तो एक्सपेंडिचर डिडक्ट करके हमारा ग्रॉस प्रॉफिट आया है 16,600. ठीक है तो इसी तरीके से आपको सॉल्व करना है ट्रेडिंग अकाउंट. जो भी आपका सेल्स है या क्लोजिंग स्टॉक है वो सारा आप क्रेडिट साइड में लिखोगे. जो भी आपका ओपनिंग स्टॉक और जितना एक्सपेंडिचर है ठीक है वो सारा डेबिट में लिखोगे. आप एक कंपैरिजन करोगे क्रेडिट और डेबिट का. अगर क्रेडिट ज़्यादा हो रहा है डेबिट से तो वो ग्रॉस प्रॉफिट है. अगर डेबिट ज़्यादा है क्रेडिट से तो वो ग्रॉस लॉस है. पर जो भी ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस है ये सारा अमाउंट आपका ट्रांसफ़र होगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जो कि सेकेंड स्टेप है या सेकेंड स्टेज है आपका फाइनल अकाउंट का. नेक्स्ट कमिंग टू द प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. आप देख सकते हो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट वो भी आपका एक तरीके से जैसे आप ट्रेडिंग अकाउंट में लिखे थे उस तरीके से ही है. आपका डेबिट साइड में एक्सपेंडिचर है और क्रेडिट साइड में आपका सारा इनकम है. सो लेट मी से प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट इज प्रिपेयर्ड टू फाइंड आउट द नेट प्रॉफिट एंड नेट लॉस ऑफ अ कंपनी. प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट इज प्रिपेयर्ड टू फाइंड आउट the net profit or net loss of a company. How this net profit or net loss can be found out? So net profit or net loss ye ek comparison hai between the income of the company and all the indirect or unproductive expenditure of the company. Why am I using the term unproductive या फिर आपका indirect? Because आपका जितना भी direct expenditure है या जितना भी productive expenditure है these are all taken in trading account. और profit and loss account में सारा indirect या फिर आपका unproductive जितना भी expenditure होता है जो कि production में directly related नहीं होता है these are all recorded in your profit and loss account. आप देख सकते हो एज पर द फॉर्मेट आपका सैलरी दिया है. आप देख सकते हो सबसे स्टार्टिंग लाइन में आपका दिया हुआ है ग्रॉस लॉस जो कि आपका ट्रेडिंग अकाउंट से आया है और अगर ग्रॉस प्रॉफिट होगा तो क्रेडिट साइड में आपका ट्रेडिंग अकाउंट से वो भी आया है. ठीक है आप देख सकते हो सैलरी लिखा है. सैलरी यानी जो कि एम्प्लॉयज को पेमेंट किया जाता है बिकॉज दे आर गिविंग सर्विस टू द कंपनी. रेंट रेट्स एंड टैक्सेस का मतलब है जो भी रेंट वगैरह आपका ऑफिस प्रमाइसिस के लिए पेमेंट होता है. ठीक है
स्टेशनरी एंड प्रिंटिंग का मतलब है कि ऑफिशियल काम के लिए कभी आपका पेंसिल पेन वगैरह जो आप खरीद रहे हो, ठीक है, या आप पेपर खरीद रहे हो, जेरोक्स ए फोर साइज पेपर्स खरीद रहे हो, ठीक है, तो दीज आर ऑल स्टेशनरी एंड प्रिंटिंग। पोस्टेज एंड टेलीग्राम का मतलब होता है कि अगर आप थ्रू पोस्ट कुछ भेज रहे हो, थ्रू कुरियर कुछ भेज रहे हो, तो उसमें जो भी एक्सपेंडिचर कर रहे हो, ठीक है। ऑडिट फी का मतलब है कि कंपनी का ऑडिट होता है, जो भी वाउचर्स वगैरह जो लिखा गया है वो करेक्ट है या नहीं, और वो टैली कर रहा है कि नहीं आपका स्टेटमेंट के साथ, तो ये जो भी ऑडिटर्स काम करते हैं वो अपना फ़ी चार्ज करते हैं। लीगल चार्जेस होता है, अगर आपका कोई लॉयर वगैरह है और आपका कुछ केसेस है या कोई भी लीगल डॉक्यूमेंटेशन का काम है वो करता है, जिसके लिए कि कंपनी को पे करना पड़ता है। टेलीफोन चार्जेस है, इंश्योरेंस प्रीमियम कंपनी देती है, ठीक है। एंटरटेनमेंट एक्सपेंसेस मतलब कि अगर आपका कोई गेस्ट आ गया जिसको आप कुछ मतलब चाय कॉफ़ी सर्व किए, सो दैट एक्सपेंडिचर हैज़ टू बी पेड। अगर कंपनी का कुछ भी मशीन्स वगैरह रिपेयर्स हुआ है, यू हैव टू पे। डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन का मतलब होता है रिडक्शन इन द वैल्यू ऑफ एसेट्स। फिक्स्ड एसेट में बिकॉज ऑफ यूसेज जो भी आपका वैल्यू रिडक्शन होता है उसको हम बोलते हैं डेप्रिसिएशन। कंपनी अगर लोन लेती है तो कंपनी को इंटरेस्ट पे करना पड़ता है, ट्रेड एक्सपेंसेस होता है, कन्वेयंस होता है। चैरिटी का मतलब कभी कभार कंपनी फ्री में आपका सैंपल्स डिस्ट्रीब्यूट करती है या फिर कुछ कैश वगैरह किसी को दे देती है कोई एनजीओ वगैरह का, देन दीज आर ऑल चैरिटी। बैंक चार्जेस, ऑफिस एक्सपेंसेस, एस्टैब्लिशमेंट, स्टेबल एक्सपेंसेस। स्टेबल का मतलब होता है कि एक्चुअली पुराने ज़माने में क्या होता था कि ट्रांसपोर्टेशन जो होता था आपका रॉ मटेरियल का, तो उसके लिए घोड़ा हॉर्स या एलिफेंट वगैरह यूज़ करते थे, ठीक है। तो आपका जो घोड़ा या हॉर्सेस को जहाँ पे रखते हैं उसको बोला जाता है स्टेबल। तो वो स्टेबल एक्सपेंसेस वगैरह, क्योंकि उसको मेंटेन करना पड़ता था तो उसका एक्सपेंडिचर को स्टेबल एक्सपेंस बोलते हैं। लाइसेंस फी, ब्रोकरेज, कमीशन, एडवर्टाइजमेंट, यानी जितना भी आपका एक्सपेंडिचर है इनडायरेक्ट या अनप्रोडक्टिव, ये सारा लिखा जाता है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। आप मार्क कर सकते हो कि आपका पैकिंग चार्जेस भी लिखा हुआ है, पैकिंग चार्जेस, बट इट शुड बी दोज पैकिंग चार्जेस विच आर सेकेंडरी। पैकिंग चार्जेस अगर प्राइमरी होता है, वंस अगेन आई एम रिपीटिंग, अगर पैकिंग चार्जेस प्राइमरी है देन इट विल बी चार्ज टू योर ट्रेडिंग अकाउंट, बट इफ इट इज अ सेकेंडरी पैकिंग चार्ज देन इट विल बी चार्ज टू योर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। नाउ यू कैन सी द क्रेडिट साइड। क्रेडिट साइड में आपका लिखा है रेंट, अगर कंपनी को रेंट मिलता है, ठीक है, देन इट इज़ अ केस ऑफ इनकम। अगर कंपनी को डिस्काउंट मिल रहा है देन ऑल्सो इट्स एन इनकम। अगर कंपनी को कमीशन मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है, अगर कुछ बैड डेट हुआ है कंपनी को और वो रिकवर किए। बैड डेट का मतलब क्या होता है, लेट मी एक्सप्लेन। बैड डेट का मतलब होता है द डेट विच बिकम्स बैड। कंपनीज बहुत बार उधारी में चीज़ों को बेचती है, ठीक है। अगर सोचो जिसको बेच रही है उसको हम बोलते हैं सन्ड्री डेटर्स। अगर सन्ड्री डेटर्स ड्यू डेट में हमको पैसा दे देता है देन इट इज़ कंसिडर्ड टू बी अ गुड डेट। पर अगर सोचो सन्ड्री डेटर टाइमली पेमेंट नहीं कर रहा है या उसका एटीट्यूड ये बता रहा है कि वो शायद पेमेंट ही नहीं करेगा, तो उसको हम बोलेंगे बैड डेट, यानी कि वो मना कर दिया है पेमेंट करने से और वो पेमेंट नहीं करेगा, देन दैट डेट बिकम्स बैड, ठीक है। तो सोचो अभी हम उसको लिख दिए हैं कि बैड डेट हो गया है, तो वो कंपनी के लिए एक लॉस है। कभी कभार ऐसा होता है कि जब वो सप्लायर या डेटर का पोजीशन ठीक हो जाता है पर वो कस्टमर का, तो वो हमारा पैसा रिटर्न कर देता है, तो वो एक टाइप का हमारे लिए इनकम है, तो उसको हम बोलते हैं बैड डेट रिकवर्ड। आपका बैड डेट प्रोविजन भी लिखा हुआ है। प्रोविजन का मतलब है कि वो एक्चुअल बैड नहीं हुआ है, बट जो आपका डेटर का एटीट्यूड जो है वो शो कर रहा है कि डेटर शायद पैसा नहीं देगा, मतलब वो एक टाइप का रिजर्व है जो कि कंपनी क्रिएट करती है, जिसको हम बोलते हैं प्रोविजन फॉर बैड डेट या फिर बैड डेट प्रोविजन। आप क्रेडिट साइड में एक चीज़ मार्क करो, बैड डेट रिकवर्ड के बाद लिखा है, वो एक इम्पॉर्टेंट टर्म है, वो होता है अप्रेंटिसशिप प्रीमियम। बहुत बार लोगों को ये डाउट होता है कि ये अप्रेंटिसशिप प्रीमियम क्या होता है। तो अप्रेंटिसशिप प्रीमियम का मतलब होता है कुछ कुछ स्टूडेंट जो कि आपका आईटीआई वगैरह करते हैं या डिप्लोमा करते हैं, तो उनको ट्रेनिंग चाहिए होता है कोई भी प्लांट में, ठीक है।
तो जब वो किसी प्लांट या कोई फैक्ट्री में जब ट्रेनिंग लेते हैं तो उनको कुछ पैसा देना पड़ता है कंपनी को, ठीक है, जिसको कंपनी बोलती है या उस टर्म को बोला जाता है अप्रेंटिसशिप प्रीमियम। तो ये कंपनी के लिए एक टाइप का इनकम है जो कि कंपनी ये डिप्लोमा या आईटीआई स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग देने के लिए चार्ज करते हैं, ठीक है। और आपका आप देख सकते हो जो आपका नेट फिगर होता है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का, वो आइदर एक नेट प्रॉफिट होगा या फिर एक नेट लॉस होगा। नेट प्रॉफिट कब होगा? जब आपका इनकम एंड ग्रॉस प्रॉफिट सम इज मोर देन योर एक्सपेंडिचर। वंस अगेन आई रिपीट, अगर आपका ग्रॉस प्रॉफिट और इनकम ऑफ द कंपनी सम, ठीक है, उसका अगर डिफरेंस इज मोर देन उसका टोटल, इफ इट इज मोर देन योर अनप्रोडक्टिव एंड इनडायरेक्ट एक्सपेंडिचर, देन इट इज़ अ केस ऑफ नेट प्रॉफिट। बट अगर आपका इनडायरेक्ट या अनप्रोडक्टिव एक्सपेंडिचर इज मोर देन द सम ऑफ योर प्रॉफिट एंड इनकम, देन इट इज़ अ केस ऑफ नेट लॉस। जो भी कंपनी का नेट प्रॉफिट या नेट लॉस होगा, दिस ऑल विल बी ट्रांसफर टू योर कैपिटल अकाउंट, जो कि आपका अवेलेबल होता है या फिर रिकॉर्ड होता है आपका बैलेंस शीट में, ठीक है। आर यू पीपल गेटिंग द पॉइंट? समझ में आ रहा है? यस मैम। ओके, नाउ हियर अगेन आई हैव गिवन अनदर इलस्ट्रेशन फ्रॉम योर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, कि आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कैसे प्रिपेयर कर सकते हो। आप देख सकते हो कि एज पर द इलस्ट्रेशन ट्रायल बैलेंस इज गिवन, जहाँ पे कि आपका ओपनिंग स्टॉक, ट्रेडिंग अकाउंट बैलेंस, ट्रेवलिंग एक्सपेंस, सेल्समैन सैलरी, फ्री सैंपल, डिस्काउंट रिसीव, यानी जो भी प्राय प्राय हम टर्म यूज किए थे वो सारा लिखा हुआ है, ठीक है। बट इसमें आपका कुछ कुछ असेट भी लिखा है जो कि आपका प्रॉफिट एंड लॉस में नहीं आता है। आपको सबसे पहले क्या करना है, जब भी आपको एक ट्रायल बैलेंस मिलेगा, आई एम जस्ट गिविंग अ हिंट, व्हेनेवर यू गेट अ ट्रायल बैलेंस फॉर प्रिपेयरिंग अ फाइनल अकाउंट, सबसे पहले एड ऑन बोथ द डेबिट एंड क्रेडिट साइड ऑफ द ट्रायल बैलेंस। आप सबसे पहले ये चेक करोगे कि आपका डेबिट एंड क्रेडिट साइड ऑफ द ट्रायल बैलेंस मैच करता है या नहीं। बहुत बार ऐसा होता है कि आपको क्वेश्चन दे दिया जाता है बट आपका ट्रायल बैलेंस मैच नहीं करता। अगर आपका ट्रायल बैलेंस मैच नहीं कर रहा है और अगर उसमें से आप फाइनल अकाउंट प्रिपेयर करते हो, तो कभी कभार आपका जो बैलेंस शीट जो कि उसका टोटल टैली करना चाहिए वो कभी कभार इक्वल नहीं आता। इसलिए सबसे बेहतर होता है कि कभी भी जब आपको क्वेश्चन रिलेटेड टू फाइनल अकाउंट मिले और अगर कोई ट्रायल बैलेंस के फॉर्म में है, तो ट्रायल बैलेंस का दोनों साइड का टोटल सबसे पहले ऐड करके देखो कि वो इक्वल है कि नहीं। अगर इक्वल है तब आप आराम से अपना क्वेश्चन कर सकते हो, ठीक है। और उसके बाद आपको आफ्टर एडिंग ऑन बोथ द साइड्स, आपको उसके बाद क्या करना है, आपको चूज़ करना है कि आपका ट्रेडिंग अकाउंट में कौन कौन सा आइटम जाएगा, आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में कौन कौन सा आइटम जाएगा और आपका बैलेंस शीट में कौन कौन सा आइटम देगा, वो सारा आपको चूज़ करना रहता है, ठीक है। सो लेट्स सी द सॉल्यूशन ऑफ दिस ट्रायल बैलेंस। आप देख सकते हो आपका सोल्यूशन में आपका ट्रेडिंग अकाउंट ग्रॉस प्रॉफिट दिया हुआ था। अगर आप देखोगे सेकेंड आइटम, आपका सेकेंड आइटम में लिखा हुआ है ऑफ ट्रायल बैलेंस ट्रेडिंग अकाउंट बैलेंस, तो वो आपका लिया गया है इन द क्रेडिट साइड ग्रॉस प्रॉफिट, डिस्काउंट रिसीव दिया गया है एंड बोनस एंड कमीशन दिया गया है जो को कंपनी को मिला है, और कंपनी के लिए वो एक टाइप का इनकम है, ठीक है। और आपका डेबिट साइड में आप देखो जितना भी एक्सपेंडिचर कंपनी का हुआ था, आपका जितना इनडायरेक्ट और अनप्रोडक्टिव एक्सपेंडिचर कंपनी का हुआ था वो सारा लिखा है। फॉर एग्जांपल आपका ट्रैवलिंग सेल्समैन सैलरी, जो सेल्समैन वगैरह ट्रैवल कर रहे हैं उनका सैलरी, जो वो ट्रैवल कर रहे हैं उनका ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस, ठीक है। ट्रैवलिंग मतलब अगर वो रोडवेज से ट्रैवल कर रहे हैं या फिर आपका रेलवे से जा रहे हैं या बस से जा रहे हैं, तो उनका जो भी एक्सपेंडिचर हो रहा है, ठीक है। वेयर हाउस रेंट एंड इंश्योरेंस, कभी कभार ना ये डाउट रहता है कि यू नो वेयर हाउस क्या होता है, गोडाउन क्या होता है, हम बहुत बार कंफ्यूज होते हैं और बहुत बार हम ये सोचते हैं कि वेयर हाउस और स्टोर्स एक टाइप होता है, बट देर इज़ अ लिटिल डिफरेंस, ठीक है। लिटरल डिफरेंस ये है कि आपका हम गोडाउन टर्म या जो आपका हम
स्टोर टर्म यूज करते हैं वो होता है आपका रॉ मटेरियल के लिए, ठीक है, जहाँ पे कि आपका रॉ मटेरियल रखा जाता है। और आपका वेयरहाउस जो होता है, वेयरहाउस का मतलब होता है जहाँ पे जनरली आपका फिनिश्ड गुड्स को रखा जाता है जो कि सेल पर्पस के लिए होता है, ठीक है। वंस अगेन आई एम रिपीटिंग, वेयरहाउस का मतलब होता है जहाँ पे कि आपका फिनिश्ड गुड रखा जाए जो कि आप बेचने के पर्पस से रखते हो। और हमारा स्टोर्स या हम जो टर्म यूज़ कर रहे हैं आपका गोडाउन, ये जनरली होता है जहाँ पे कि आप अपना रॉ मटेरियल रखते हो, ठीक है। आप देखते हो आपका फ्रेट आउटवर्ड रखा है। हम एक तो फ्रेट टर्म यूज़ किए थे जो कि आपका ट्रेडिंग में था, फिर ये फ्रेट यहाँ पे कहाँ से आया? वो जो फ्रेट था, अगर याद हो, आई सेड इट इज़ फ्रेट इन या फ्रेट इनवर्ड या सिर्फ फ्रेट जब लिखा हो तो इट इज़ कंसीडर्ड कि रॉ मटेरियल आपके गोडाउन में आया है। और फ्रेट आउटवर्ड का मतलब है जब फिनिश्ड गुड हो जाता है और उसको जब हमको भेजना पड़ता है आइदर वेयरहाउस में या फिर आपके ओनर, मतलब जो आपके कस्टमर होते हैं, जब उनके लिए भेजना होता है, जो उस समय जो भी हम एक्सपेंडिचर इनकर करते हैं उसको हम बोलते हैं फ्रेट आउटवर्ड, ठीक है। कभी कभार हम टर्म यूज़ करते हैं कैरेज आउटवर्ड इस चीज़ के लिए। तो आप एक सिंपल चीज़ याद रखना, अगर आपको कभी दिया है कैरेज इनवर्ड एंड कैरेज आउटवर्ड, कैरेज इनवर्ड, फ्रेट इनवर्ड, ये सब का मतलब होता है कि रॉ मटेरियल कंपनी में आया, इन आया। इनवर्ड मतलब समथिंग हैज़ कम इनसाइड, सो यू आर पेइंग फॉर दैट। और अगर कभी टर्म यूज़ हो रहा है कैरेज आउटवर्ड और योर फ्रेट आउटवर्ड, दैट मीन्स कुछ बाहर गया है, देन इट इज़ आउटवर्ड। सो इट विल बी अ पार्ट ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। ये छोटा छोटा टर्म्स है, ये छोटा छोटा वर्ड्स है, बट आपका ये बहुत हद तक फॉर्मेट के लिए मैटर करता है। इसलिए आप प्लीज़ जब भी आपका टर्म रिटर्न इनवर्ड, रिटर्न आउटवर्ड, कैरेज इनवर्ड, कैरेज आउटवर्ड, फ्रेट इनवर्ड, फ्रेट आउटवर्ड, इस चीज़ को प्लीज़ ठीक से मार्क कीजिएगा कि ये सब का मतलब क्या है, ठीक है। आर यू गाइस गेटिंग माई पॉइंट? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Definitely. आप लोग क्लियर हो अबाउट कैरेज इनवर्ड, कैरेज आउटवर्ड, फ्रेट इनवर्ड, आउटवर्ड, रिटर्न इनवर्ड, आउटवर्ड? Yes, ma'am. Okay. Now you can see that हमारा इनकम साइड और the क्रेडिट साइड इज मोर देन our डेबिट साइड, सो वी हैव a नेट प्रॉफिट। And as I said, and as per our format, the net profit will be transferred to our capital account, which is recorded in your balance sheet. Okay, so moving forward, okay, before I discuss on the balance sheet, I will be discussing few terms of balance sheet. We have assets and liabilities. Balance sheet ka matlab hota hai, wo ek format hai. Let me just show you. Balance sheet ek statement ya account hai, jahan par ki your liabilities and assets are recorded. Assets ka matlab hota hai property of the company. ठीक है, कंपनी का जो भी प्रॉपर्टीज होता है उसको हम बोलते हैं एसेट। और लायबिलिटी का मतलब होता है दैट सोर्स जहाँ से कि कंपनी के पास पैसा आया है और वो एसेट्स या प्रॉपर्टीज़ को खरीद पा रहा है। दैट इज़ द ओनली रीज़न कि हमारा बैलेंस शीट का लायबिलिटी और एसेट साइड का टोटल हमेशा टैली करता है। वंस अगेन आई रिपीट, बैलेंस शीट, द टोटल ऑफ बैलेंस शीट ऑलवेज टैलीज, the total of both the side of balance sheets always tally. The reason is ki liabilities batata hai ki company ke paas paise kahan se aaye, aur assets ka matlab hota hai ki jo paisa aaya wo kahan pe use ho raha hai. To jitna company ke paas paisa hai, either apna khud ka ya fir wo kisi aur se le raha hai ya whatever, wo jo total hota hai utna hi कंपनी यूज़ कर सकता है अपना प्रॉपर्टी मेकिंग में। दैट इज़ द ओनली रीज़न द टोटल ऑफ लाइबिलिटीज एंड एसेट्स आर ऑलवेज इक्वल। ओके, तो ये जो टर्म हम एसेट्स एंड लाइबिलिटीज यूज़ किए हैं, सो लेट मी एक्सप्लेन दैट वन। एसेट्स का मतलब होता है प्रॉपर्टी ऑफ द कंपनी। ओके, प्रॉपर्टी ऑफ द कंपनीज को हम बोलते हैं एसेट्स। इट कैन बी आइदर अ फिक्स्ड एसेट और अ करेंट एसेट और अ फिक्टिटी एसेट। फिक्स्ड एसेट का मतलब होता है द एसेट विच द वैल्यू ऑफ विच और यू नो द प्रॉफिटेबिलिटी और द यूसेज ऑफ विच फॉर अ कंपनी इज फॉर मोर देन वन अकाउंटिंग पीरियड।
अकाउंटिंग पीरियड आपका वन ऑफ द कॉन्सेप्ट होता है अकाउंटिंग का. अकाउंटिंग पीरियड का मतलब होता है कि द लाइफ टाइम ऑफ अ कंपनी इज डिवाइडेड इनटू इक्वल इंटरवल, और वो इक्वल इंटरवल होता है 12 मंथ्स का. ओके, द लाइफ ऑफ अ कंपनी इज डिवाइडेड इनटू इक्वल इंटरवल ऑफ 12 मंथ्स, ठीक है, और इसको हम बोलते हैं अकाउंटिंग पीरियड. जनरली ये क्यों इक्वल इंटरवल में हम डिवाइड करते हैं या 12 मंथ्स में डिवाइड करते हैं, इट इज़ डिवाइडेड इनटू इक्वल इंटरवल सो दैट द कैलकुलेशन ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस कैन बी डन. ठीक है, कंपनी या स्टेक होल्डर जो कंपनीज के होते हैं, आइदर दे आर द एम्प्लॉयज और दे आर द शेयर होल्डर, दे नीड टू नो कि कंपनी का फाइनेंशियल पोजिशन क्या है. ठीक है, तो इसीलिए वो क्या करती है, कंपनी का अकाउंटिंग पीरियड में डिवाइड करती है सो दैट कि वो फाइंड आउट कर सके कंपनी का प्रॉफिट या लॉस या फाइनेंशियल पोजीशन क्या है. तो कोई भी ऐसा एसेट जो कि कंपनी को मोर देन वन अकाउंटिंग पीरियड या 12 मंथ से ज़्यादा के लिए बेनिफिट देती है, उसको हम बोलते हैं फिक्स्ड एसेट. द फिक्स्ड एसेट कैन आइदर बी एनी फर्नीचर, एनी कार, एनी व्हीकल, एनी मशीन, एनी रियल स्टेट, एनी हाउस, वॉट एवर, जो कि कंपनी को मोर देन वन अकाउंटिंग पीरियड बेनिफिट देती है, उसको हम बोलते हैं फिक्स्ड एसेट. करेंट एसेट का मतलब होता है एनी एसेट विच गिव्स द कंपनी बेनिफिट विद इन वन अकाउंटिंग पीरियड, यानी जो कंपनी को एक साल तक का ही, ओनली फॉर वन ईयर या लेस देन वन ईयर का अगर बेनिफिट देती है, उसको हम करंट एसेट बोलते हैं. और कोई भी एसेट जो कंपनी को मोर देन वन अकाउंटिंग पीरियड बेनिफिट देती है, हम उसको फिक्स्ड बोलते हैं. ठीक है, आपका करंट अकाउंट या करंट एसेट क्या क्या हो सकता है, कैश, बैंक बैलेंस, सन्ड्री डेटर्स, ठीक है, बिल रिसीवेबल, ये सारा आपका एग्जाम्पल है ऑफ योर करंट एसेट्स. एंड नेक्स्ट वन वी हैव फिक्टिटियस एसेट्स. फिक्टिटियस एसेट्स का मतलब होता है एक्चुअली दीज आर इमेजिनरी एसेट्स, ये एक्चुअली कंपनी का एसेट नहीं है, रादर ये कंपनी का जो कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है उसको एसेट साइड ऑफ बैलेंस शीट में शो किया जाता है, बट दीज आर नॉट द एसेट ऑफ द कंपनी. ये एज पर फॉर्मेट जब सिर्फ शो किया जाता है इन योर बैलेंस शीट. फिक्टिटियस एसेट आपका जैसे कि एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर हो गया, ठीक है, एक टाइप का कैपिटल एक्सपेंडिचर, या फिर आपका प्रिलिमिनरी एक्सपेंडिचर यानी कि कंपनी जब स्टार्ट हुआ था उससे पहले जो भी आपका एक्सपेंडिचर हुआ था, आइदर रिसर्च में या कुछ डॉक्यूमेंटेशन में जो भी कंपनी का पैसा लगा था, दिस आर ऑल कंसिडर्ड टू बी योर फिक्टिटियस एसेट. वंस अगेन आई रिपीट, एसेट का मतलब होता है प्रॉपर्टी ऑफ द कंपनी. अगर वो प्रॉपर्टी कंपनी को मोर देन वन अकाउंटिंग पीरियड बेनिफिट देती है, उसको हम फिक्स्ड बोलते हैं. अगर वो कंपनी को लेस देन वन अकाउंटिंग पीरियड बेनिफिट देती है, उसको हम करंट बोलते हैं. और फिक्टिटियस का मतलब होता है ये एक इमेजिनरी एसेट है जो कि कोई आपको वैल्यू नहीं देता है. ये कंपनी का कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है जिसको कि हम आपका बैलेंस शीट में लिखते हैं. नेक्स्ट वी हैव लाइबिलिटी. लाइबिलिटी का मतलब होता है व्हेन कंपनी ओज, ठीक है, ओज टू समवन. फिक्स्ड लाइबिलिटी का मतलब होता है एक ऐसा लाइबिलिटी जो कि कंपनी आफ्टर वन अकाउंटिंग पीरियड भी पेमेंट कर सकता है, दैट इज नोन एज योर फिक्स्ड एसेट, फिक्स्ड लाइबिलिटी, सॉरी. करेंट लाइबिलिटी का मतलब होता है एनी लाइबिलिटी विच द कंपनी हैज टू पे और हैज टू बियर विद इन वन अकाउंटिंग पीरियड. ओके, वंस अगेन आई रिपीट, फिक्स्ड लाइबिलिटी का मतलब होता है एनी लाइबिलिटी विच द कंपनी कैन पे आफ्टर वन अकाउंटिंग पीरियड. करेंट लाइबिलिटी का मतलब होता है एनी लाइबिलिटी विच हैज टू बी बोर्न और इनकर्ड बाय द कंपनी विद इन वन अकाउंटिंग पीरियड और विद इन 12 मंथ्स, तो उसको हम बोलते हैं करंट. फिक्स्ड लाइबिलिटी का एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल, आपका हो सकता है लॉन्ग टर्म लोन, या फिर शेयर कैपिटल ऑफ अ कंपनी, इक्विटी कैपिटल या प्रिफरेंस कैपिटल, या आपका डिबेंचर, ठीक है, या फिर आपका कोई भी लॉन्ग टर्म लोन अगर कंपनी लेती है, दीज आर ऑल फिक्स्ड. करेंट का मतलब होता है बैंक ओवरड्राफ्ट हो गया, ठीक है, या शॉर्ट टर्म लोन, एक साल के लिए अगर कंपनी कुछ लोन ले रही है, या सन्ड्री क्रेडिटर्स जो कि कंपनी को पे करना है विद इन वन अकाउंटिंग पीरियड, तो ये सारा होता है आपका करेंट लाइबिलिटी. लास्ट वन इज द कंटिंजेंट लाइबिलिटी. कंटिंजेंट लाइबिलिटी का मतलब होता है दिस लाइबिलिटी डिपेंड्स ऑन द हैपनिंग ऑफ एन इवेंट.
ये लाइबिलिटी तभी लाइबिलिटी होगा जब कुछ एक इवेंट होगा, अदरवाइज इट्स नॉट अ लाइबिलिटी. फॉर एग्जाम्पल कि सोचो ये बोला गया है कि अगर एक्स पैसा नहीं दे पाया देन आई विल बी पेइंग ऑन योर बिहाफ. ठीक है, तो अगर एक्स पैसा नहीं दे पाया देन ओनली दैट विल बिकम माई लाइबिलिटी. बट अगर एक्स पैसा दे रहा है देन इट्स नॉट माई लाइबिलिटी, और अगर एक्स नहीं दे पा रहा है देन आई विल बी गिविंग. सो इट्स टोटली डिपेंडेंट ऑन एक्स टू परफॉर्म. तो इसको हम बोलते हैं कंटिंजेंट लाइबिलिटी, मतलब कि ये जो आपका लाइबिलिटी है इट इज़ टोटली डिपेंडेंट ऑन द परफॉर्मेंस ऑफ एक्स. ठीक है, तो कंटिंजेंट लाइबिलिटी जनरली जो आपका होता है, कंटिंजेंट लाइबिलिटी कभी भी आपका लाइबिलिटी कॉलम में शो नहीं होता है, रादर एज अ नोट बैलेंस शीट के नीचे एज अ नोट लिखा जाता है कंटिंजेंट लाइबिलिटी. ठीक है, आई होप यू आर क्लियर विथ व्हाट आर एसेट्स एंड लाइबिलिटीज. आपका बैलेंस शीट को लेकर एक टर्म हमेशा यूज होता है, मार्शलिंग ऑफ एसेट्स एंड लाइबिलिटीज. बहुत बार ऐसे बोलते हैं कि मार्शलिंग ऑफ एसेट्स एंड लाइबिलिटीज. सो मार्शलिंग ऑफ एसेट्स एंड लाइबिलिटीज का मतलब होता है अरेंजिंग ऑफ एसेट्स एंड लाइबिलिटीज इन योर बैलेंस शीट. वंस अगेन आई रिपीट, मार्शलिंग ऑफ एसेट्स एंड लाइबिलिटीज मीन्स अरेंजिंग ऑफ एसेट्स एंड लाइबिलिटीज इन द बैलेंस शीट. ठीक है, तो आपका जो एसेट्स एंड लाइबिलिटीज जो आप रिकॉर्ड करते हो या फिर मेंटेन करते हो बैलेंस शीट में, आइदर इट कैन बी एज पर लिक्विडिटी और इट कैन बी एज पर परमानेंस. एज पर लिक्विडिटी का मतलब होता है कि जब हम बैलेंस शीट में करंट एसेट्स और लाइबिलिटीज को पहले लिखते हैं और उसके बाद फिक्स्ड एसेट एंड लाइबिलिटीज को लिखते हैं तो उसको बोला जाता है एज पर लिक्विडिटी. ठीक है, वंस अगेन आई रिपीट, एज पर ऑर्डर ऑफ लिक्विडिटी या एज पर लिक्विडिटी का मतलब होता है जब आपका करंट एसेट एंड लाइबिलिटीज ऊपर आता है और फिक्स्ड एसेट्स एंड लाइबिलिटीज उसके बाद लिखा जाए तो उसको बोला जाता है एज पर लिक्विडिटी. एंड ऑर्डर ऑफ परमानेंस का मतलब होता है कि आप पहले परमानेंट चीज़ या फिक्स्ड लिखते हो फिक्स्ड एसेट्स एंड लाइबिलिटीज और उसके बाद करंट एसेट्स या लाइबिलिटीज लिखते हो तो उसको बोला जाता है ऑर्डर ऑफ परमानेंस. आई होप यू गाइज आर क्लियर मार्शलिंग ऑफ एसेट्स एंड लाइबिलिटीज. दिस इज अ फॉर्मेट यू कैन सी जहाँ पे आपका इट इज द फॉर्मेट फॉर ऑर्डर ऑफ लिक्विडिटी. जहाँ पे आप देख सकते हो आपका करंट लाइबिलिटीज एंड करंट एसेट्स पहले लिखा गया है, उसके बाद आपका फिक्स्ड एसेट्स और फिक्स्ड लाइबिलिटीज लिखा गया है. ठीक है, तो लाइबिलिटी साइड आपका हम लेफ्ट में लिखते हैं और आपका एसेट साइड राइट में होता है और दोनों का टोटल हमेशा इक्वल होता है. ठीक है, आई थिंक द फॉर्मेट इज टोटली क्लियर. यस मैम. ओके, नेक्स्ट वी हैव मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट. मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट का मतलब होता है कि ये जो है ये टोटल और कोर रिलेटेड टू योर प्रोडक्शन ओनली. ठीक है, ये प्योरली आपका प्रोडक्शन रिलेटेड ही होता है जहाँ पे यू कैन सी रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड है, डायरेक्ट लेबर या डायरेक्ट वेजेस जिसको हम बोलते हैं या प्रोडक्टिव वेजेस बोलते हैं उसको लिखा जाता है, डायरेक्ट एक्सपेंसेस, प्राइम कॉस्ट, ठीक है, फैक्ट्री ओवरहेड लिख के फिर आपका ओपनिंग वर्किंग प्रोग्रेस और आपका लेफ्ट में क्लोजिंग ट्रेडिंग. आपको ये चीज़ लगेगा कि जो भी हम यहाँ पे लिखे हैं डायरेक्ट लेबर या डायरेक्ट एक्सपेंसेस वगैरह ये तो ऑलरेडी हम आपका ट्रेडिंग में भी लिखते हैं. तो मैन्युफैक्चरिंग के बाद एक्चुअली जनरली ये मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट वहाँ पे बनता है जहाँ पर कि आपका प्रोडक्शन हो, जो कि आपका फैक्ट्रीज होता है. तो वो सबसे पहले जो बड़े बड़े फैक्ट्रीज होते हैं वो पहले अपना मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट बनाते हैं और उसका जो बैलेंस होता है वो ट्रेडिंग में लेते हैं, उसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस और उसके बाद आपका बैलेंस शीट बनता है. ठीक है, तो ये था आपका मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट. अगेन वी हैव इलस्ट्रेशन जहाँ पर कि आई हैव गिवन एवरीथिंग कि आपका मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट बनाना है फ्रॉम योर ट्रायल बैलेंस, जहाँ पे आप देख सकते हो कि डेबिट साइड में कुछ आइटम्स दिया है, क्रेडिट साइड में कुछ आइटम्स दिया है और आपको ड्रॉ करना है मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट, ट्रेडिंग अकाउंट एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. ठीक है, और नीचे तरफ यू कैन सी आफ्टर द ट्रायल बैलेंस यू आर गिवन विद क्लोजिंग स्टॉक, जहाँ पे कि आपका रॉ मटेरियल, वर्क इन प्रोग्रेस और आपका फिनिश्ड गुड का क्लोजिंग स्टॉक दिया है. तो दिस इज़ द फॉर्मेट कि आपको कैसे ड्रॉ करना है. तो आप सबसे पहले मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट ड्रॉ करोगे. ठीक है,
आप देख सकते हो जैसा फॉर्मेट दिया था एग्जैक्टली उसी को फॉलो करना है। आप उसका ट्रेडिंग अकाउंट ड्रॉ करोगे, देन प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, और लास्ट में आपका बैलेंस शीट है जहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी का लाइबिलिटीज और एसेट्स लिखा है। आर यू गाइस क्लियर टिल नाउ? यस मैम। ओके, नेक्स्ट मूविंग टू योर एडजस्टमेंट विच इज द फाइनल अकाउंट टू। We'll start with your adjustment part. If you're having notebooks or something with you, so it will be better so that you can note down whatever adjustments are there and how these are all treated in your final account. Kis tarike se usko note kiya jata hai, mane how it should be recorded in your trading account, etc. It will be better if you can just note it down. Okay, so let's start with the adjustments. The first one is outstanding expenses. Outstanding expenses ka matlab hota hai any expenditure the service of which has been taken but till now the payment has not been done. Once again I repeat, outstanding expenditure ka matlab hota hai any expenditure the service of which has been taken but the payment has not been done. ओके, फॉर एग्जाम्पल कि आपका अगर सोचो सैलरी पेमेंट करना था बट सैलरी अभी तक सोचो कि आपका ये जून का सैलरी पेमेंट करना है, ठीक है, तो सर्विस उसके लिए लिया गया है बट टिल नाउ, सॉरी अभी तो जून स्टार्ट आज ही हुआ है, इफ़ आई टॉक अबाउट मे, ठीक है, मे में एक वर्कर या एम्प्लॉय काम किया है बट टिल नाउ उसका अभी तक जो सैलरी है वो पेमेंट नहीं हुआ है, तो एज पर अकाउंटिंग क्या करना है, वो जो एक्सपेंडिचर है जो आपका सैलरी पेमेंट करना है आप मे का मे में ही शो करोगे, उसको आप लिखोगे आउटस्टैंडिंग, बट उसका पेमेंट आप मे भी उसको जून में करो, बट आपका जो भी ड्यू होता है जिस भी ड्यूरेशन या अकाउंटिंग पीरियड में उसी टाइम ही उसको रिकॉर्ड करना होता है, उसको हम बोलते हैं आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस। अगर आपको याद तो हम सबसे पहला जो क्लास था आपका बेसिक अकाउंटिंग जहाँ पढ़े थे, हम टाइप्स ऑफ अकाउंट पढ़े थे जहाँ पे आपका था पर्सनल अकाउंट, रियल अकाउंट, नॉमिनल अकाउंट, और पर्सनल अकाउंट में एक टाइप का अकाउंट था जिसको हम बोलते थे रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट। तो रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट का मतलब होता है जो भी एक्सपेंडिचर या इनकम या कोई भी जिसमें कि आप टर्म यूज़ करते हो आउटस्टैंडिंग, या फिर आपका टर्म आता है प्रीपेड या रिसीव्ड इन एडवांस या फिर अक्रूड, जहाँ भी आपका इनकम या एक्सपेंडिचर में ऐसा कोई टर्म यूज़ करता है उसको हम बोलते हैं रिप्रेजेंटेटिव। सो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस का मतलब होता है एनी एक्सपेंडिचर द सर्विस ऑफ विच इज़ रिसीव्ड बट टिल नाउ द पेमेंट हैज़ नॉट बिन डन। तो आप देख सकते हो एज पर द स्लाइड आपका जो भी आउटस्टैंडिंग सैलरी होगा आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का उसको डेबिट साइड में लिखोगे, आपका जो सैलरी लिखोगे उसमें ये सैलरी आउटस्टैंडिंग ऐड होगा, ठीक है, और सैलरी आउटस्टैंडिंग एक टाइप का आपका करंट लायबिलिटी है जो कि बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड में शो होगा। वंस अगेन आई रिपीट, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस का मतलब होता है एक्सपेंडिचर विच हैज़ टू बी पेड बट टिल डेट इट हैज़ नॉट बीन पेड, इट्स अ करेंट लाइबिलिटी ऑफ द कंपनी विच इज शोन इन द लाइबिलिटी साइड ऑफ द बैलेंस शीट, ठीक है, और जो भी पर्टिकुलर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस है वो अपना वो पर्टिकुलर एक्सपेंस के साथ ऐड होता है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। अगर सोचो सैलरी की जगह लिखा रहे आउटस्टैंडिंग वेजेस,
हमको पता है वेजेस हम रिकॉर्ड करते हैं ट्रेडिंग अकाउंट में, तो ट्रेडिंग अकाउंट में वेजेस के साथ आउटस्टैंडिंग वेजेस ऐड होता है, ठीक है। नेक्स्ट वी हैव प्रीपेड एक्सपेंसेस। प्रीपेड एक्सपेंसेस का मतलब होता है एनी एक्सपेंडिचर द सर्विस ऑफ विच हैज नॉट बीन रिसीव्ड बट द पेमेंट इज डन इन एडवांस, ठीक है। प्रीपेड एक्सपेंस का मतलब होता है ऐसा एक्सपेंडिचर जिसके लिए कि अभी तक हम सर्विस नहीं लिए हैं बट जिसके लिए कि हम पेमेंट कर चुके हैं, उसको हम बोलते हैं प्रीपेड एक्सपेंस। फॉर एग्जांपल जैसे कि आपका रेंट, आप अगर कोई यहाँ पे हॉस्टल या कहीं भी अगर रेंट में रहते हो, आप लोग मार्क किए होंगे कि आपको एडवांस में रेंट पे करना पड़ता है, ठीक है। तो वो जो रेंट आप 2 मंथ का एडवांस आपको देना पड़ता है, तो इसका ये जो 2 मंथ का आप एडवांस दिए, आप अभी तक वहाँ पे रहे नहीं हो बट आपका पेमेंट वो 2 मंथ का एडवांस में करना पड़ा, सो इट्स अ प्रीपेड एक्सपेंस टू यू, ओके। एक टेनेंट के लिए या जो किराया में रहता है किराएदार के लिए, वो जो रेंट एडवांस में देता है वो उसके लिए एक प्रीपेड एक्सपेंस होता है। तो प्रीपेड एक्सपेंस जो होता है वो कंपनी के लिए एक करंट एसेट है, यानी करंट प्रॉपर्टी है, इसीलिए बैलेंस शीट का असेट साइड में उसको लिखा जाता है। और आपका जो प्रीपेड एडवांस या प्रीपेड एक्सपेंस जो होता है वो आपका पर्टिकुलर एक्सपेंडिचर जो भी आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से लिखते हो उससे वो माइनस होता है, ठीक है, उससे वो माइनस होगा। आउटस्टैंडिंग जो होता है वो ऐड होता है एक्सपेंडिचर के साथ, और आपका जो प्रीपेड होता है वो सब्ट्रैक्ट होता है आपका एक्सपेंडिचर के साथ, ठीक है। नेक्स्ट वी हैव अक्रूड इनकम। अक्रूड इनकम का मतलब होता है कोई भी ऐसा सर्विस जो कि कंपनी हैज गिवन बट दे हैवन रिसीव्ड द इनकम टिल डेट। वंस अगेन आई रिपीट, अक्रूड इनकम का मतलब होता है एनी सर्विस विच द कंपनी हैज गिवन बट टिल डेट द कंपनी हैज नॉट रिसीव्ड इनकम आउट ऑफ इट और इनकम फॉर इट, then it is known as accrued income। कभी कभार हम इसको outstanding income भी बोलते हैं, ठीक है, जिसके लिए सर्विस दिया जाता है बट पैसा अभी तक मिला नहीं है। तो जो आपका accrued income होता है, आपका income हम रिकॉर्ड करते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, तो जो भी पर्टिकुलर इनकम है उस इनकम के साथ आप उसको ऐड करोगे, ठीक है। और accrued income एक टाइप का करेंट एसेट ऑफ द कंपनी है जो कि आपका बैलेंस शीट में शो होगा। नेक्स्ट यू हैव इनकम रिसीव्ड इन एडवांस। इनकम रिसीव्ड इन एडवांस का मतलब होता है कि जैसे मैं आपको बोली कि आप जब रेंट में रहते हो किराएदार हो, तो आप जो एडवांस में रेंट पे कर रहे हो आपके लिए वो प्रीपेड है बट आपके जो ओनर है उसके लिए इनकम रिसीव्ड इन एडवांस है, क्योंकि अभी तक वो आपको रहने के लिए वो प्लॉट या वो फ्लैट या अपार्टमेंट अभी तक नहीं दिया है बट उसके लिए वो पेमेंट ले चुका है, तो उसको हम बोलते हैं इनकम रिसीव्ड इन एडवांस, ठीक है। तो आपका जो इनकम रिसीव्ड इन एडवांस है वो पर्टिकुलर इनकम के साथ माइनस होता है, और आपका ये लाइबिलिटी होता है करेंट लाइबिलिटी जो कि बैलेंस शीट में शो किया जाता है। वंस अगेन आई रिपीट द थिंग्स, अगर आपका एक्रूड इनकम है, एक्रूड इनकम पर्टिकुलर इनकम के साथ ऐड होगा और वो कंपनी के लिए करेंट एसेट है, इनकम रिसीव्ड इन एडवांस वो पर्टिकुलर इनकम से माइनस होगा और कंपनी के लिए लाइबिलिटी है, ठीक है। आपका आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस जो होता है आपका एक्सपेंस के साथ ऐड होता है और कंपनी के लिए वो लाइबिलिटी है, और जो आपका प्रीपेड होता है वो आपका पर्टिकुलर एक्सपेंस के साथ माइनस होता है और वो कंपनी के लिए एसेट है। आर यू गाइस क्लियर विद इट? यस मैम। ओके, नेक्स्ट वी हैव क्लोजिंग स्टॉक। क्लोजिंग स्टॉक का मतलब होता है एट द एंड ऑफ अ अकाउंटिंग पीरियड या आफ्टर एंड ऑफ अ पर्टिकुलर पीरियड, जो भी स्टॉक या आइदर इन द फॉर्म ऑफ रॉ मटेरियल या वर्क इन प्रोग्रेस या फिनिश्ड गुड जो कंपनी के पास है उसको हम बोलते हैं क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है। क्लोजिंग स्टॉक, क्लोजिंग स्टॉक कंपनी के लिए एसेट है, उसका ट्रीटमेंट है आपका ट्रेडिंग अकाउंट में वो शो होता है क्लोजिंग स्टॉक, और आपका बैलेंस शीट में एज एन एसेट शो होता है क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है। एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है उसको प्लीज़ नोट करो कि अगर क्लोजिंग स्टॉक, जनरली आप जो क्वेश्चंस देखोगे, लेट मी शो यू द क्वेश्चंस,
अगर आपको याद होगा हम जितना भी अभी तक क्वेश्चन किए थे आपका जितना क्लोजिंग स्टॉक है सब आपका ट्रायल बैलेंस के बाद शो किया गया था, ठीक है? आप जितना भी देखोगे देखो सब आपका ट्रायल बैलेंस के बाद क्लोजिंग स्टॉक को शो किया गया था, ठीक है? सब आपका ट्रायल बैलेंस के बाद शो किया गया है। बट कभी कभार ऐसा होता है जो क्लोजिंग स्टॉक है वो आपका ट्रायल बैलेंस में शो होता है, यानी ट्रायल बैलेंस में ही वो फिगर दिया रहता है। तो अगर कभी भी क्लोजिंग स्टॉक आपका ट्रायल बैलेंस में ही दिया गया है तो वो सिर्फ और सिर्फ बैलेंस शीट में शो होगा, ट्रेडिंग अकाउंट में उसको ट्रीट मत करना। वंस अगेन आई रिपीट, अगर क्लोजिंग स्टॉक कभी भी आपका ट्रायल बैलेंस में दिया गया है उसका फिगर, तो आप वो क्लोजिंग स्टॉक को सिर्फ और सिर्फ बैलेंस शीट में नोट करोगे। बट अगर क्लोजिंग स्टॉक ट्रायल बैलेंस के बाद दिया गया है तब आप उसको ट्रेडिंग में भी लोगे और आप उसको बैलेंस शीट में भी लोगे। आर यू क्लियर एवरीवन? यस मैम। ओके यस मैम। नेक्स्ट वी हैव डेप्रिसिएशन, ठीक है? आई थिंक समवन हैज डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन का मतलब होता है इट इज द रिडक्शन इन द वैल्यू ऑफ फिक्स्ड एसेट ड्यू टू यूसेज। फॉर एग्जाम्पल कि अगर मेरे पास एक मोबाइल है आज के डेट में और उसको जब मैं खरीदी थी आई हैव पेड फॉर एग्जाम्पल 20,000 फॉर इट, बट आई हैव यूज दैट मोबाइल फॉर 6 मंथ्स। तो ऑलरेडी आई हैव यूज, ऐसा नहीं है कि मैं उसको तोड़ चुकी हूँ या कुछ खराब कर चुकी हूँ, ऐसा नहीं है, बट आई हैव यूज इट। तो डेफिनेटली व्हेन आई विल बी सेलिंग इट आफ्टर 6 मंथ्स आई विल नेवर बी गेटिंग दैट 20,000। हमेशा ऐसा होगा कि वेन एवर आई एम सेलिंग इट आई विल बी गेटिंग लेस देन द 20,000, आइदर इट विल बी अ 15,000 अमाउंट और एन 18,000 अमाउंट और a 19,000 amount, but it will never be 20,000. So whatever is the reduction in the value of whatever I paid, then it is known as depreciation. So depreciation ka matlab hota hai reduction in the value of assets because of its use, then it is known as depreciation. ठीक है? तो depreciation company के लिए एक type का loss है। डेप्रिसिएशन कंपनी के लिए एक टाइप का लॉस है जो कि आपका लिखा जाता है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट साइड। और सेकेंड ट्रीटमेंट होगा कि जो भी पर्टिकुलर आपका एसेट में डेप्रिसिएशन चार्ज हुआ है वो पर्टिकुलर एसेट से डेप्रिसिएशन डिडक्ट करके नेट फिगर जो है आपका अमाउंट कॉलम में शो होगा। वंस अगेन आई रिपीट, जो डेप्रिसिएशन है वो पर्टिकुलर एसेट से बैलेंस शीट में डिडक्ट होगा और वो एक टाइप का लॉस है इसलिए वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में शो होगा। एक बहुत एक इम्पॉर्टेंट हिंट मैं आपको दे रही हूँ, याद रखिएगा जितना भी एडजस्टमेंट होता है वो सबका डबल ट्रीटमेंट होता है, जितना भी एडजस्टमेंट होता है वो सबका डबल ट्रीटमेंट होता है, ठीक है? और जो भी आइटम्स आपका ट्रायल बैलेंस में दिया हुआ है उसका बस एक ही बार ही ट्रीटमेंट होता है। वंस अगेन आई रिपीट, जो भी आइटम्स आपका ट्रायल बैलेंस में दिया गया रहता है उसका ट्रीटमेंट बस एक बार होता है, आइदर वो ट्रेडिंग अकाउंट में जाएगा या फिर आपका प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा या फिर आपका बैलेंस शीट में जाएगा। बट कोई भी ऐसा एडजस्टमेंट जो कि ट्रायल बैलेंस के बाहर दिया रहता है वो सारा डबल ट्रीटमेंट होता है, आइदर वो ट्रेडिंग अकाउंट प्रॉफिट लॉस में जाएगा या प्रॉफिट लॉस बैलेंस शीट में जाएगा या ट्रेडिंग और आपका बैलेंस शीट में जाएगा, बट उसका डबल ट्रीटमेंट होगा। इसीलिए आप मार्क कर सकते हैं अभी तक हम जितना भी एडजस्टमेंट पढ़े हैं वो सारा चीज़ का डबल ट्रीटमेंट हुआ है फ्रॉम स्टार्टिंग यू कैन सी, ठीक है? हम जब आउटस्टैंडिंग का बात किया, आउटस्टैंडिंग का मार्क करो प्रॉफिट लॉस में भी है बैलेंस शीट में भी है, प्रीपेड का बात किए वो भी प्रॉफिट लॉस बैलेंस शीट में है, एक्रूड का बात किए आपका प्रॉफिट लॉस बैलेंस शीट में है, रिसीव्ड इन एडवांस प्रॉफिट लॉस बैलेंस शीट में, क्लोजिंग स्टॉक का बात किए तो आपका ट्रेडिंग और बैलेंस शीट में। और मैं आपको बोली अगर क्लोजिंग स्टॉक ट्रायल बैलेंस में आएगा सिर्फ सिंगल ट्रीटमेंट होगा इसलिए सिर्फ वो बैलेंस शीट में जाएगा, बट एज बिकॉज वो अगर एडजस्टमेंट पे दिया है तो डबल ट्रीटमेंट है। उसी तरीके से आप देखिए डेप्रिसिएशन का भी यहाँ पे प्रॉफिट और लॉस बैलेंस शीट दोनों में दिया है, ठीक है? तो ये हिंट याद रखिएगा, कोई भी आइटम अगर आपका बैलेंस शीट आपका ट्रायल बैलेंस में रहता है तो उसका सिंगल ट्रीटमेंट होगा, अगर कोई भी चीज़ आपका ट्रायल बैलेंस के बाहर रहता है एडजस्टमेंट पे दिया रहता है तो उसका डबल ट्रीटमेंट होता है।
नेक्स्ट वी हैव इंटरेस्ट ऑन कैपिटल. इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का मतलब होता है, कैपिटल का मतलब होता है व्हेन ओनर इज आइदर इन कैश और इन काइंड गिविंग समथिंग टू द कंपनी फॉर देयर यूज, देन इट इज नोन एज कैपिटल. तो ओनर बहुत बार क्या करती है, जो भी कैपिटल या जो भी वो कंपनी को यूज़ करने के लिए दे रही है, आइदर कैश या फिर कुछ भी इन काइंड फर्नीचर वगैरह, तो उसके लिए कुछ इंटरेस्ट चार्ज करती है. तो ये जो इंटरेस्ट होता है वो कंपनी के लिए एक टाइप का एक्सपेंडिचर है, इसलिए वो प्रॉफिट एंड लॉस डेबिट साइड में लिखा जाता है. और दूसरा उसका ट्रीटमेंट होगा कि जो हम कैपिटल बैलेंस शीट में लिखते हैं उसमें वो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ऐड होता है. ठीक है, आपका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का मतलब होता है जो भी आपको ओनर यूज़ करने के लिए दे रही है उसके लिए आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ता है, अगर तो वो कंपनी के लिए एक एक्सपेंडिचर है. तो एक्सपेंडिचर जो है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में हम डेबिट साइड में लिखते हैं, और दूसरा ट्रीटमेंट होगा कि ये बैलेंस शीट में आपका कैपिटल अकाउंट में ऐड होता है. नेक्स्ट है इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग. ड्रॉइंग का मतलब होता है व्हेन ओनर टेक्स समथिंग फ्रॉम द कंपनी फॉर इट्स पर्सनल यूज. वंस अगेन आई रिपीट, ड्रॉइंग्स का मतलब होता है व्हेन ओनर टेक्स समथिंग फ्रॉम द कंपनी फॉर इट्स पर्सनल यूज, आइदर इन कैश और इन काइंड. आइदर वो पैसा ले रहा है या फिर कोई भी कंपनी का मटेरियल या कुछ भी यूज़ कर रहा है अपना पर्सनल यूज़ के लिए, उसको हम ड्रॉइंग्स बोलते हैं. अगर उस ड्रॉइंग्स में इंटरेस्ट चार्ज होता है तो कंपनी के लिए वो एक टाइप का इनकम है जो कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में क्रेडिट साइड में लिखेंगे. और कंपनी के लिए इनकम है तो ये क्या होगा, जो आप बैलेंस शीट में कैपिटल लिखोगे उससे वो इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स सब्ट्रैक्ट होगा. ठीक है, तो वंस अगेन आई रिपीट, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का मतलब होता है कंपनी को देना है, इट्स एन एक्सपेंडिचर जो कि कैपिटल में ऐड होगा. और इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स कंपनी को लेना है, कंपनी का इनकम है जो कि वो आपका कैपिटल से माइनस होगा. नेक्स्ट वी हैव बैड डेट. बैड डेट का मतलब होता है इट्स bad when the debtor becomes bad and does not pay, it is known as bad debt. तो bad debt company के लिए loss है जो कि आपका profit and loss account debit side में show होगा. और दूसरा है balance sheet में वो sundry debtors से minus होगा. ठीक है, एक important चीज़, अगर आप note में भी देख सकते हो लिखा हुआ है कि अगर आपका bad debt ट्रायल बैलेंस में आ रहा है, एज आई सेड कि जो भी चीज़ आपका ट्रायल बैलेंस में आता है उसका सिर्फ सिंगल ट्रीटमेंट होता है. तो अगर सोचो कि कभी भी बैड डेट आपका एडजस्टमेंट में नहीं लिखकर अगर वो आपका ट्रायल बैलेंस में दिया है तो आप वो बैड डेट को सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ही लिखोगे, बैलेंस शीट में सन्ड्री डेटर से उसको सब्ट्रैक्ट नहीं करोगे. वंस अगेन आई रिपीट, अगर आपका बैड डेट ट्रायल बैलेंस में दिया हुआ है तो आप सिर्फ और सिर्फ बैड डेट को प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में एज अ लॉस शो करोगे, सन्ड्री डेटर से उसको सब्ट्रैक्ट नहीं करना है. ठीक है, नेक्स्ट वी हैव प्रोविजन फॉर बैड डेट. प्रोविजन फॉर बैड डेट का मतलब होता है इट्स अ रिजर्व. द डेट मे बिकम बैड बट अभी तक वो बैड डेट हुआ नहीं है. ठीक है, द डेट मे बिकम बैड बट अभी तक वो बैड डेट हुआ नहीं है. जो प्रोविजन फॉर बैड डेट है वो भी एक टाइप का प्रोविजन है, तो इट विल बी कंसिडर्ड अ टाइप इल्यूजनरी या फिर इमेजिनरी लॉस जो कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का आपको लिखना है. इसको हम प्रोविजन फॉर बैड डेट या प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट बोलते हैं. और सेकेंड ट्रीटमेंट होगा कि आपका डेटर से आप उसको माइनस करोगे इन द बैलेंस शीट. ठीक है, आप फिगर देख सकते हो कैसा लिखा हुआ है, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट 2000 प्रॉफिट एंड लॉस, और आपका फिर बैलेंस शीट में सन्ड्री डेटर से बैड डेट प्रोविजन फॉर बैड डेट को माइनस करना है. ठीक है, यहाँ एक क्वेश्चन भी दिया हुआ है, इफ़ यू कैन सी हियर इट इज़ गिवन, बैड डेट 4000, सन्ड्री डेटर्स 150,000, प्रोविजन फॉर बैड डेट आपका 6000 दिया है, एंड इट इज़ डिजायर्ड टू मेंटेन अ प्रोविजन ऑफ 5% फॉर बैड एंड डाउटफुल डेट. ठीक है, एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है उसको प्लीज़ याद रखना. आपका जो प्रोविजन होता है, प्रोविजन का मतलब रिजर्व, ये एक्चुअल बैड डेट नहीं है. ठीक है, तो जो आपका रिजर्व होता है, कंपनी हर साल रिजर्व बना रही है, अगर पिछले साल का रिजर्व मेरा इस साल का रिजर्व से ज़्यादा है तो कंपनी के लिए ये एक अच्छा साइन है. बट अगर मेरा इस साल का रिजर्व पिछले साल से ज़्यादा है तो ये खराब साइन है. तो अगर सोचो कि कभी भी एक क्वेश्चन में आपको ओल्ड प्रोविजन और न्यू प्रोविजन दिया हुआ है, तो आपको जो ओल्ड प्रोविजन है जो कि ट्रायल बैलेंस में दिया है उसको आपको माइनस करना है आपका बैड डेट में. ठीक है, आई विल शो यू हाउ.
यहाँ पे आप देखो क्या हुआ है, आपका प्रोविजन फॉर जो बैड डेट डाउटफुल डेट है, आप बैड डेट जो नया प्रोविजन होगा आप उसको ऐड करोगे और ओल्ड प्रोविजन को माइनस करोगे, ठीक है। नया प्रोविजन को ऐड करोगे, ओल्ड प्रोविजन को माइनस करोगे। आप क्वेश्चन में देख सकते हो, लिखा हुआ है बैड डेट 4000 है, सन्ड्री डेटर 150,000 है, ओल्ड प्रोविजन जो आपका 6000 है। नया प्रोविजन आपको 5% का बनाना है, तो 5% का 150,000 होता है आपका 7500। तो आपको क्या करना है, बैड डेट के साथ नया प्रोविजन को ऐड करना है और पुराना प्रोविजन को माइनस करना है, ठीक है। और जो नेट फिगर आएगा वो आप प्रॉफिट एंड लॉस में शो करोगे। और सेकेंड आपको ट्रीटमेंट क्या करना है, आपका जो सन्ड्री डेटर है वहाँ में से नया प्रोविजन आप मार्क करो, जो भी आपका ट्रायल बैलेंस में दिया हुआ है, जैसे कि बैड डेट या फिर प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट, आप ये दोनों का एक एक सिंगल ट्रीटमेंट ही करोगे। बट जो आपका नया प्रोविजन है वो आउट ऑफ द ट्रायल बैलेंस है, इसलिए उसका डबल ट्रीटमेंट होगा। तो पहला ट्रीटमेंट हुआ कि वो आपका प्रॉफिट एंड लॉस में आया, सेकेंड ट्रीटमेंट होगा कि वो आपका सन्ड्री डेटर से माइनस होगा। इज इट अंडरस्टूड, आर यू क्लियर एवरीवन? आर यू क्लियर गाइज? यस मैम। ओके, नेक्स्ट वी हैव प्रोविजन फॉर डिस्काउंट ऑन डेटर्स। प्रोविजन फॉर डिस्काउंट ऑन डेटर्स का मतलब होता है कि व्हेन द कंपनी इज थिंकिंग ऑफ गेटिंग द मनी लिटिल अर्लियर फ्रॉम, और पेमेंट लिटिल अर्लियर और विद इन टाइम फ्रॉम द डेटर, वो कभी कभार डिस्काउंट अलाउ करती है सो दैट ये लोग जल्दी पेमेंट करें, ठीक है। सो दैट हमारा जो कस्टमर है जल्दी पेमेंट करे, हम उसको कभी कभार डिस्काउंट देते हैं। बट कभी कभार क्या होता है कि ये एक्चुअल डिस्काउंट नहीं होता है, हम बस प्रोविजन क्रिएट करते हैं कि हमको पेमेंट जल्दी लेने के लिए इतना इतना अमाउंट का, कुछ एक अमाउंट का हमको डिस्काउंट देना पड़ेगा, तो हम उसके लिए पहले से रिजर्व बनाते हैं, जिसको हम बोलते हैं प्रोविजन फॉर डिस्काउंट ऑन डेटर्स। तो उसका पहला ट्रीटमेंट होगा एज, बिकॉज ये डिस्काउंट प्रोविजन है, कंपनी के लिए एक टाइप का लॉस है, तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में शो होगा डेबिट साइड। दूसरा होगा कि सन्ड्री डेटर्स से वो माइनस होगा, ठीक है। एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, अगर सोचो कि कभी भी आपको क्वेश्चन में आफ्टर द ट्रायल बैलेंस, ट्रायल बैलेंस के बाद अगर एडजस्टमेंट में बैड डेट भी दिया है, प्रोविजन फॉर बैड डेट भी दिया है, और सचो प्रोविजन फॉर डिस्काउंट ऑन डेटर्स भी दिया है, तो आपको किस हिसाब से कैलकुलेट करना है, यहाँ जस्ट मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर दी हूँ। अगर सोचो सन्ड्री डेटर्स आपका दिया है 10,000, ठीक है, बैड डेट बोला गया है 2,000, तो हमारा नेट फिगर अभी 8,000 आएगा। अगर उसके बाद आपको बोला गया है कि आपको एक नया प्रोविजन बनाना है 5% का, तो ये जो नया प्रोविजन होगा 5% का, ये आपका नेट फिगर पे होगा, ग्रॉस फिगर ऑफ सन्ड्री डेटर्स पे नहीं, नेट फिगर पे होगा। तो नेट फिगर क्या है आपका 8,000, तो 8,000 का 5% लोगे दैट इज 400, ठीक है। उसके बाद आपका नेट फिगर आएगा 7,600। अगर आपको दिया है कि आपको डिस्काउंट ऑन डेटर्स के लिए भी एक नया प्रोविजन बनाना है 2% का, तो आप अगेन ये जो 2% है ये आप नेट फिगर लोगे आफ्टर डिडक्शन ऑफ बैड डेट, यानी कि 7,600, ठीक है। वंस अगेन आई रिपीट, आपका जो भी कैलकुलेशन होगा प्रोविजन फॉर बैड डेट या प्रोविजन फॉर डिस्काउंट ऑन डेटर्स, ये हमेशा कैलकुलेट होगा नेट फिगर पे। और नेट फिगर कैसे आएगा, जो भी आपका एडजस्टमेंट में बैड डेट दिया है आप उसको पहले डेटर से डिडक्ट करोगे, जो फिगर आएगा उस पर आप प्रोविजन क्रिएट करोगे, उसके बाद फिर वो डिडक्ट करोगे, नेट फिगर जो आएगा उस पर आपका डिस्काउंट ऑन डेटर्स होगा। तो ये है स्टेप्स कि अगर आपको कभी क्वेश्चन में बैड डेट, प्रोविजन, डिस्काउंट और बैड डेट सब कुछ दिया हुआ है, तो आप स्टेप बाय स्टेप कैसे जाओगे। पहले सन्ड्री डेटर्स लिखोगे, बैड डेट माइनस करोगे, जो नेट फिगर आएगा उस पर प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट दोगे, उसके बाद जो फिगर आएगा उस पर प्रोविजन फॉर डिस्काउंट ऑन डेटर्स होगा। ओके, नेक्स्ट वी हैव प्रोविजन फॉर डिस्काउंट ऑन क्रेडिटर्स। प्रोविजन फॉर डिस्काउंट ऑन क्रेडिटर्स का मतलब है इफ़ वी आर एक्सपेक्टिंग कि हमको अपने सप्लायर से क्या क्या मतलब चांसेस है कि हमको कुछ डिस्काउंट मिलेगा, तो उसके लिए भी कंपनी कुछ रिजर्व क्रिएट करती है।
तो ये एक टाइप का कंपनी के लिए प्रॉफिट होता है या गेन होता है, तो इसीलिए वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का क्रेडिट साइड में शो होता है। और दूसरा है कि सन्ड्री क्रेडिटर्स से हम उसको माइनस करते हैं बैलेंस शीट में। नेक्स्ट वी हैव मैनेजर्स कमीशन। मैनेजर्स कमीशन का मतलब होता है कि मैनेजर्स को जो कमीशन पे करना रहता है, ठीक है, तो कभी कभी प्रॉफिट पे मैनेजर्स को कमीशन पे किया जाता है। कभी कभार बोला जाता है दैट इट विल बी पेबल बिफोर चार्जिंग नेट प्रॉफिट बिफोर चार्जिंग सच कमीशन। कभी कभार बोला जाता है नेट प्रॉफिट आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन। आप देख सकते हो दो फॉर्मूला दिया गया है। अगर आपको कभी भी दिया गया है सम परसेंटेज और नेट प्रॉफिट बिफोर चार्जिंग सम कमीशन, तो जो भी आपका रेट दिया है डिवाइडेड बाई 100 इंटू प्रॉफिट बिफोर कमीशन करना है। तो प्रॉफिट बिफोर कमीशन क्या करना है, डेबिट साइड ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट क्रेडिट और डेबिट को माइनस करना है, ठीक है। क्रेडिट साइड ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट माइनस डेबिट साइड ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, जो अमाउंट आएगा उस पर आप रेट कैलकुलेट करोगे। और अगर कभी आपको दिया हुआ है नेट प्रॉफिट आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन, तो उसमें आपको क्या करना है, रेट डिवाइडेड बाई 100 प्लस रेट इंटू प्रॉफिट बिफोर कमीशन। प्रॉफिट बिफोर कमीशन का मैं आपको बस एक आइडिया दे रही हूँ कि क्या है। प्रॉफिट बिफोर कमीशन का मतलब होता है, प्रॉफिट बिफोर कमीशन का मतलब होता है कि अगर आपका जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट होता है उसका इनकम माइनस एक्सपेंडिचर जो आप करोगे वो आपको देगा प्रॉफिट बिफोर कमीशन, ठीक है। इनकम माइनस एक्सपेंडिचर जब करोगे आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का कॉलम का, वो आपको देगा प्रॉफिट बिफोर कमीशन। तो अगर आपको मैनेजर का कमीशन कैलकुलेट करना है तो आपको इस तरीके से कैलकुलेट करना है। अगर नेट प्रॉफिट बिफोर दिया है तो आपका जो भी रेट दिया है डिवाइडेड बाई 100 इंटू प्रॉफिट बिफोर कमीशन करना है, और अगर आफ्टर कमीशन दिया है तो आपको रेट बाई 100 प्लस रेट करना है, ठीक है। और इसका आपको बैलेंस शीट में, ये एक टाइप का कंपनी के लिए करंट लायबिलिटी है तो वो बैलेंस शीट में शो होगा। और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट एज बिकॉज ये कंपनी के लिए एक टाइप का मतलब एक्सपेंडिचर है, लायबिलिटी है, तो इट विल बी शोन इन द प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, ठीक है। नेक्स्ट वी हैव एबनॉर्मल लॉस। एबनॉर्मल लॉस का मतलब होता है कि अगर आग लग गया, चोरी हो गया, कुछ ऐसा लॉस जो कि मतलब फ्रिक्वेंटली नहीं आता या वो नॉर्मल नहीं है, ठीक है। कोई भी ऐसा लॉस जो कि नॉर्मल नहीं होता है उसको हम बोलते हैं एबनॉर्मल लॉस। कंपनी या तो सारा गुड्स जितना भी उसके पास है या तो पूरा उसको इंश्योर करेगी या फिर इंश्योर नहीं करेगी, या पार्टली इंश्योर करेगी पार्टली अनइंश्योर करेगी, ठीक है। इसका मतलब है कि एबनॉर्मल लॉस का 3 कंडीशंस हो सकता है। एक हो सकता है कि कंपनी क्या की है, गलती से गुड्स को इंश्योर करना भूल गई। अगर कंपनी गुड्स को इंश्योर करना भूल गई है, ठीक है, कंपनी अगर गुड्स को बिल्कुल भी इंश्योर करना भूल गई है और 10,000 का जो गुड्स है पूरा जल गया, तो कंपनी को कुछ भी पैसा नहीं मिलेगा। तो जो जल गया है तो आप उसको ट्रेडिंग अकाउंट में पहला ट्रीटमेंट होगा बाय गुड्स लॉस्ट बाय एक्सीडेंट, सेकेंड ट्रीटमेंट होगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट डेबिट साइड में लॉस बाय एक्सीडेंट, ठीक है। अगर सोचो कंपनी पूरा 10,000 का गुड्स लॉस हुआ है और 10,000 को इंश्योर कर दी है और कंपनी को पूरा इंश्योरेंस कंपनी रेडी है कि वो 10,000 रुपीज़ पूरा पेमेंट करेगी, तो अगर इंश्योरेंस कंपनी पूरा 10,000 रुपीज़ पेमेंट कर रही है तब आपका पहला ट्रीटमेंट होगा ट्रेडिंग अकाउंट में लिखोगे गुड्स लॉस्ट इन एक्सीडेंट, और सेकेंड ट्रीटमेंट होगा वो बैलेंस शीट में जाएगा इंश्योरेंस क्लेम, ठीक है। और अगर सोचो कि कंपनी 10,000 का गुड्स जल गया है और आपका इंश्योरेंस कंपनी बोली है हम 4,000 रुपये देंगे बाकी 6,000 तुम्हारा लॉस, तो क्या करोगे, 10,000 आपका लिखेगा ट्रेडिंग अकाउंट में गुड्स लॉस्ट, आपका प्रॉफिट एंड लॉस में लॉस कितना हुआ 6,000 का, तो आप लिखोगे और बैलेंस शीट में जितना आपको इंश्योरेंस कंपनी बोली है पैसा देगी 4,000 वो आप लिखोगे। यहाँ मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल दी हूँ, उसको प्लीज़ देख लो। फायर ऑकर्ड, ओके, एंड 10,000 वेयर डिस्ट्रॉयड। आपको एंट्री देना है कि कैसे ट्रीटमेंट होगा। अगर सिचुएशन है इफ गुड्स वेर नॉट इंश्योर, यानी कंपनी बिल्कुल भी इंश्योर नहीं की है, तो आपका ट्रीटमेंट क्या होगा, ट्रेडिंग अकाउंट में आप लिखोगे बाय गुड्स लॉस्ट बाय फायर 10,000। दूसरा ट्रीटमेंट होगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में बाय लॉस बाय टू लॉस बाय फायर 10,000, ठीक है।
अगर सोचो कंपनी क्या की है, पूरा 10,000 का गुड्स को इंश्योर करके रखी है, तो हमारा ट्रीटमेंट क्या होगा? गुड्स लॉस बाय फायर 10,000, इंश्योरेंस क्लेम बैलेंस शीट में आएगा 10,000। अगर थर्ड सिचुएशन ये है कि कंपनी क्या की है, पार्टली इंश्योर्ड की है, जहाँ पे कि क्लेम आपका 6,000 का एक्सेप्टेड है, यानी इंश्योरेंस कंपनी बोली हम 6,000 रुपये देंगे, बाकी 4,000 रुपये तुम्हारा लॉस, तो उस समय ट्रीटमेंट क्या होगा? ट्रीटमेंट होगा आपका जितना भी लॉस हुआ ट्रेडिंग अकाउंट में लिख दिए 10,000, लॉस हुआ 4,000 का जो कि आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में लिखोगे, और बैलेंस शीट में जाएगा इंश्योरेंस क्लेम 6,000 का। इट ओके? आपका एबनॉर्मल लॉस में 3 सिचुएशन हो सकता है, फुल्ली अनइंश्योर्ड, फुल्ली इंश्योर्ड, पार्शली इंश्योर्ड। ठीक है, फुल्ली इंश्योर्ड हो या पार्टली इंश्योर्ड हो या बिल्कुल बिल्कुल इंश्योर्ड नहीं हो, जितना भी गुड्स लॉस्ट हुआ है वो सबको आपको ट्रेडिंग अकाउंट में डेबिट क्रेडिट साइड में लिखना ही है। ठीक है, जो पैसा आपको मिल गया यानी इंश्योरेंस कंपनी देने को रेडी है, वो आपके लिए बैलेंस शीट में एज अ एसेट चला जाएगा। जितना पैसा आपको नहीं मिला, जो लॉस हो गया, ये आपके लिए प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट डेबिट साइड में जाएगा, जो कि कंपनी के लिए एक लॉस है। ठीक है, नेक्स्ट वी हैव ड्रॉइंग्स ऑफ गुड्स। ड्रॉइंग्स ऑफ गुड्स का मतलब होता है कि व्हेन द ओनर इज टेकिंग फॉर देयर हिज डोमेस्टिक या पर्सनल यूज के लिए कंपनी का कुछ गुड्स ले गया। ठीक है, अगर कंपनी से ओनर कभी भी अपना पर्सनल यूज के लिए गुड्स लेती है, तो वो क्या करेगा? ट्रेडिंग अकाउंट से परचेजेस से गुड्स जितना लिया है माइनस होगा। ठीक है, और दूसरा बैलेंस शीट में आपका कैपिटल से भी वो ड्रॉइंग्स माइनस होगा। एंड नेक्स्ट वी हैव गुड्स यूज फॉर चैरिटी। चैरिटी का मतलब कि कंपनी, जैसे कि कभी कभार किसी एनजीओ को, अगर कोई कंपनी है जो कि आपका साबुन या तेल कुछ भी बनाती है, तो वो बहुत बार ऐसा होता है कि कोई एनजीओस को अपना वो साबुन तेल जस्ट ऐसे ही फ्री ऑफ कॉस्ट दे देती है, जिसको हम बोलते हैं चैरिटी। ठीक है, तो चैरिटी का मतलब है जहाँ पे कि कुछ पैसा नहीं ले रहे हैं, कुछ नहीं, वो एक कंपनी का एक टाइप का लॉस है, बट कंपनी ये करती है ताकि कंपनी का गुडविल में ऐड हो या कंपनी का रेपुटेशन अच्छा हो जाए, तो दे आर मेनी कंपनीज देती है। आप बहुत बार अगर देखे होगे जो PCR वैन वगैरह भी भुवनेश्वर में घूमता है, आप देखोगे बहुत बार उसमें नालको लिखा रहता है। ठीक है, तो इट्स नॉट दैट कि नालको ही PCR, मतलब दे आर नॉट द एम्प्लॉयज ऑफ नालको, बट वो उसको डोनेट की है। ठीक है, तो आपका बहुत बार ऐसा होता है कि वो लोग जस्ट फॉर चैरिटी, आप बहुत बार देखे होगे कि कोई कोई छोटा छोटा जगह में बस स्टॉप टाइप का बना रहता है, आप उसमें देखे होगे लिखा रहता है डालमिया सीमेंट। ऐसे तो डालमिया सीमेंट बस एज अ चैरिटी वहाँ पे शेड बना दिए ताकि लोगों को प्रॉब्लम ना हो, वो आराम से मतलब यूज़ कर पाए। बट ये क्या होता है, जो भी कंपनी चैरिटी करती है, कंपनी के लिए कोई टाइप का लॉस होता है, क्योंकि कंपनी उसके लिए कुछ चार्ज नहीं करती, तो वो जो टोटल लॉस है कंपनी उसको शो करेगी एज अ लॉस इन प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, और दूसरा कि वो ट्रेडिंग अकाउंट आपका गुड्स यूज इन बिजनेस से माइनस हो जाएगा। यहाँ पे एक न्यूमेरिकल था जहाँ पे कि आपका मतलब बाकी एडजस्टमेंट दिया है, क्लोजिंग स्टॉक, सैलरी आउटस्टैंडिंग, वेजेस आउटस्टैंडिंग, अनएक्सपायर इंश्योरेंस यानी कि ये प्रीपेड इंश्योरेंस है, आपका डेप्रिसिएशन कितना चार्ज करना है, आपका बैड डेट, रिजर्व डाउटफुल डेट, डिस्काउंट ऑन डेटर, सब कुछ दिया हुआ है। ठीक है, और यहाँ पे आपका दिया है कि वो कैसा कैलकुलेट करना है। अगर आप चाहोगे तो मैं ये आई कैन शेयर विथ यू गाइज, इफ़ यू वॉन्ट आई विल बी सेंडिंग इट। ओके, सो दिस वॉज ऑल फ्रॉम माई साइड, आई होप यू गाइज आर क्लियर विथ इट। Kiro sir, I have completed. Yes, ma'am. And learners, if you have any doubts regarding this session, you can ask. Ma'am, there is one question I think you have already cleared. That is, Prashant Kumar has asked about what is the meaning of depreciation. Depreciation. Yes, ma'am. That I have already said. Yes, sir. I think, ma'am, nobody's asking means I think they Srima sir, are you there? Yes sir, so sir okay yes ma'am, Asid is asking depreciation method, about depreciation methods.
Asit, in case of depreciation, we have two methods. One is diminishing value method and one is the straight line method. I have already discussed in my first class. Your straight line method means, for example, if company X has purchased a furniture, okay, and it has cost them rupees 1 lakh, and they estimate that that machine or that furniture will be used by the company for 5 years. So in case of straight line method, depreciation will be calculated by dividing from the total value from the estimated number of years. That means value of the asset is 1 lakh divided by estimated number of years 5. So it will be 20,000. Okay, and diminishing value means that basically in case of diminishing, a percentage is given and every year that percentage is charged as a depreciation for the furniture. For example, asset is of 1 lakh and the company is thinking that 5% will be charged every year as a depreciation. So what it will be done, that for 1 lakh at the rate of 5%, it will be your okay, 5,000 they will be charging. So it will be 1 lakh minus 5,000. So you will get the amount of 95,000. In next year, what will happen? Again at 5%, for 95,000 it will be charged. So it will be your 4750. So this way diminishing value carries out. That means in case of straight line method, a fixed amount of depreciation is charged. And in case of your diminishing value method, the rate is charged on the net figure. Thank you, ma'am. And any more questions from the learners? Somebody has asked that what should be, what books should be recommended for additional learning? You can follow. As because you are basic you are doing, so it will be better if you follow double accounting bookkeeping, double entry bookkeeping by Juneja and Chawla. It is a very simple and easy book. Excuse me, ma'am. Ma'am, we need to draw the diagram. The diagram you shown us in the PPT in our insert sheet. If there is a question for that. Diagram means, listen, you have format. Okay, if it is a question wherein you are asked to draw the format for profit and loss account. So whatever items I have mentioned, even there are other more items also, but in format everything is not given. So that type of format you will have to draw. And you will have to remember that what items come under which account, whether it's a trading account or your profit and loss account, or something. And if you want, I can share this slide with you guys. Yes, ma'am, we definitely want this slide, ma'am. Okay, sure. I will share. I will coordinate with Kiro sir and Shimoy sir. And if you want, yes, I will send. Okay, ma'am. Thank you. Asit has asked that every furniture 5%. Asit, it is not that 5%. It's just an example I gave. That 5% is an example. It is not that for every furniture or every asset 5% is charged. Okay. Any more questions from the learners? So, ma'am, if we in the profit and loss format, what you have shown us, if we misplace something or if something like that, we are writing something on above and after that we are writing it on the back, so on the down, so it will be any trouble for it? The thing is that or we need to write it accordingly what you have shown us according to in that format only. You're talking about sequence, I suppose. Yes, ma'am, sequence. Sequence, it's not required. Only one thing, one sequence is important, that when you start with, for example, your trading account, so it should start with opening stock, and in the credit side, it should start with your sales and then closing. And then whatever is coming, that means opening stock purchases, and after that, whatever is coming to you, you can write.
but it should trading should start with opening and then purchases and then whatever you can write. There is no problem. Okay, and in case of your profit and loss account, it should start with net profit or net loss, whatever given, and whatever expenditure indirect you are getting, you can write. Sequence is not required. Only the first part is important. Net profit, net loss, gross profit, gross loss, or your or what to say, your opening and closing. That's all. Rest, whatever is coming in the question, accordingly you can write. No need of sequence. Thank you, ma'am. If any learner want to ask more questions, okay. So Srimad sir, shall we wind up? Yes, sir. Of course. I assume there are no questions any anymore. Yes, sir. So thank you, learners, for having patient hearing, and thank you, madam, for a nice session. And hope the students learned a lot regarding final account. As the syllabus is actually very vast, so practically it is very difficult to complete within a once within a single session. But actually, madam has done it so nicely and so precisely, and she has covered each and every item and include all the main adjustments of the final account. So I would like to also it is actually all the credits goes to ma'am actually. So precisely she had explained all the things regarding both simple final account and as well as final account with adjustment. So I would like to also thank Srimoy sir, and also thank you to Amit Tripathi sir for his technical support, and of course all the students also. And it is an official announcement for closing the session, and requesting all to please make themselves disconnected from the session. Thank you. Thank you, sir. Sir, if you want, I can share the slide. Yes, you can. Okay, yes, I'm sure. Okay. Hello. सर आपके मेल आईडी में भेज दूं? हाँ, मेरे मेल आईडी में दीजिए, ये किरो सर के मेल आईडी में दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, इट विल बी शेयर, नो इशू। श्रीमोय सर, यस सर, इट्स स्वस्तिक ऑन द अदर साइड सर, आई नीड टू आस्क सर, व्हाट अबाउट आवर सेकंड